awake and realize the power you hold. It revolves around empowering the youth to face the evolving challenges of the 21st century. So this is exactly what one of the objectives of CCDRR Center, that is the Child-Centric Disaster Risk Reduction Center, is. So we coincide with this year's theme of National Youth Day, and CCDRR, along with Bal Raksha Bharat and CRY, is taking this day as an opportunity for celebrating the dynamism of young people and the massive potential that this demographic holds for bringing social change, as they are the most valuable, youth are the most valuable asset for any nation and for their overall progress and prosperity. And we have with us our three youth champions who have showcased in their local and in their own capacities their social consciousness, commitment and dedication in disaster risk reduction for creating a safer and resilient society. And this day also underscores the significance of social responsibility for youth. And today in this webinar, we hope to encourage youth to actively engage in community service, environmental conservation, disaster risk reduction and social impact volunteering. And we hope that Swami Vivekananda's teachings on selfless service and compassion serve as a guiding principle for the youth to contribute positively in this area. So without further ado, let me start the inaugural session by inviting Shri Mintu Devnath, Head Program Implementation, Bal Raksha Bharat, for delivering opening remarks. So before he delivers his remarks, let me introduce him to the participants. Sir has been in this field for more than 20 years, and he is associated with sectors like in this sector with the expertise in planning, designing, implementation and monitoring of large-scale DRR, school safety programs and humanitarian response programs in India and neighboring countries. And sir has been actively participating in this area from 2000 till now. Welcome to the platform, sir, and over to you for your opening remarks. Thank you very much, Madam Dorothy. First of all, I would like to really, you know, appreciate and congratulate NIDM CCDRR Center to organize today's discussion and deliverable. I think this is a great opportunity. Today is the National Youth Day, and it's honor to us to celebrate this particular day, especially with the youth. Now, we all know that by 2030, India is going to be the youngest populated country in the world, and we a large number of significant population of this country is going to be young. Now, taking any history of the disaster in this country, we have seen every time, everywhere, young people are the first responder. They come forward by their capacity, by their assets. And several story we have, change maker or champions of youth of the country who has been a significant role in recovery, response, rehabilitation, and even preparedness. Nowadays, especially the young population are very much focused on the climate change, action. There are, story across the world, there are story in this particular country that young people are actually now the change maker on the climate change and disaster risk reduction board. I'm very honored that Bal Raksha Bharat, jointly with NIDM, working towards building capacity of the youth and building a greater platform for the youth in this country, especially on disaster risk reduction. And I see there are three champions with us today, and I'm very keen to hear them from their experience and to learn from them, how they are working and what other youth champion can hear from them and learn from them and contribute in the disaster risk reduction. This is a great opportunity, especially under the supervision of Professor Shantosh. I think the agenda of youth is an agenda for the country.
as our honorable prime minister said that Viksit Bharat is one of our agenda, and this Viksit Bharat agenda actually lies on the hand of the youth. And working in the disaster management sector and climate change sector by the youth is something is going to be to build the nation together. I put forward my sincere gratitude to the all the speaker and the organizer especially, and I'm very keen to hear the stories from the our champions, and encourage all other participant young people in this discussion to be the leader by themselves for the disaster management in the sector, and you can change the new era of the disaster risk reduction and climate change. Thank you very much. Thank you so much, sir. Thank you. And sir, हमारे जो youth champions हैं, उन्होंने request किया है if we can keep this program bilingual in Hindi and English, because a lot of people have joined from their local area, that is Himachal and from those areas, so it will be easier for them to understand. So can we do that? Keep it a little bilingual? Yes. Of course. Right. So, thank you so much, sir. And अभी I would like to invite Professor Santosh Kumar. So sir की जो introduction है वो तो बहुत लंबी है, तो बहुत ही छोटे शब्दों में, कम शब्दों में सर. कम शब्दों में बस यही कहते कि मैं यूथ नहीं हूँ, अब मैं वृद्धावस्था में. लेकिन जो ये सेंटर शुरू किया है यूथ के लिए और चिल्ड्रन के लिए, ये सर का ही ब्रेन चाइल्ड है. And sir is also now again, एक new renewed एक जोश के साथ सर ने दोबारा से child centric and youth oriented disaster risk reduction में new directions हमें देनी शुरू की हैं. And sir has worked with SAARC, sir has worked with World Bank, and sir is now senior advisor in NIDM and also project director of CCDRR. Thank you. Professor Santosh for his inaugural keynote address. थैंक यू डॉल्फी, शाहीन जी, मिंटू जी, हमारे तीन युवा साथी यहाँ पे जुड़े हैं राका जी के साथ और रंजन जी के साथ, और बहुत सारे लोग यहाँ पे जुड़े हुए हैं उनके साथ साथ जो कई राज्यों से हैं. इट्स वेरी इम्पॉर्टेंट दैट CCDRR इज होल्डिंग दिस पर्टिकुलर वर्कशॉप और वेबिनार, यू कैन से, ऑन द यूथ. जब आप इंट्रोडक्शन दे रही थी तो मैं सोचा कि हर का काल होता है हमारे यहाँ, जो चाइल्ड का एक टाइम होता है, फिर यूथ का होता है, फिर वृद्धावस्था का होता है. ये एक साइक्लिकल अप्रोच है, और उसमें विवेकानंद जी ने बड़ी अच्छी बात कही थी कि व्यक्ति का सब शरीर है जो वृद्धावस्था में पहुँचता है, आत्मा नहीं पहुँचती. आत्मा का एक जेनरेशन टू जेनरेशन ट्रांसफर होता है, फ्रॉम वन बॉडी टू अनदर बॉडी. तो मैं कहीं किसी और के बॉडी से आया और किसी के आत्मा में मेरी आत्मा आई, उसको मैं कैरी कर रहा हूं, और फिर मेरी आत्मा को कोई और बॉडी कैरी करेगा. ये कॉन्टिन्यूम का उन्होंने सिद्धांत दिया कि नैनम छिदंति शास्त्रानाम नैनम दहति पावका, जो कहते हैं ना कि आत्मा ऐसी चीज है, ना इसको पानी भिगो सकता है, ना आग जला सकती है, ना कोई काट सकता है, आदि आदि. उसी कॉन्टिन्यूम में हम इस बात को कहते हैं कि आत्मा क्या एक विचार के रूप में हम सोच रहे हैं आज. एंड व्हाट इज दैट, यूथ एक अपने युवा काल में बहुत सारी चीजों से जूझता है और बहुत सारी चीजों से रूबरू होता है और बहुत सारी विचारधाराओं से इंटरैक्ट होता है. जैसे जब हम लोग युवा हो रहे थे तो उस समय कंटेम्प्रेरी इश्यूज थी, एक चल रहा था लोकनायक जयप्रकाश नारायण का मूवमेंट चल रहा था, और उसमें युवाओं का एक डिलेमा था कि भारत का स्वरूप कैसा होना चाहिए. तो एक समय और काल की सोच थी, तो लोग उस समय बहुत लोग जुड़ रहे थे उस तरह के पॉलिटिकल ए पॉलिटिकल थिंकिंग में. उसके पहले अगर आप देखें कि हमारे आज़ादी के पहले के युवा थे वो क्या सोचते थे, आज़ादी के पहले के युवा जो थे उनके लिए कंटेम्प्रेरी चैलेंजेस अलग थे. उसी में कोई शहीद भगत सिंह हो गए और उसमें कोई बिस्मिल हो गया. तो इस तरह के जो कंटेम्प्रेरी चैलेंजेज होते हैं, जो आसपास में जो घटित हो रही है घटना या दुर्घटना जो भी हो रही है, उससे युवा का मन बहुत आह्लादित होता है, प्रभावित होता है,
और उस प्रभाव को लेके अपने फॉर्मेशन ऑफ आइडियाज होते हैं। वर्तमान का युवा क्या सोच रहा है, आज का युवा जो है वो कई चीज़ों में कई चीज़ों को देख रहा है, क्योंकि उसके पास जानकारी का एकदम जीता जागता, उसके पास वर्ल्ड डिक्शनरी को लेके घूम रहा है इसके फॉर्म में, है ना। तो हमारे टाइम में वो सूचना का अभाव था और अभी सूचना का सरप्लस है। उसमें वी नीड टू पिक अप दैट विच इज इम्पॉर्टेंट फॉर अस, विच इज हेल्पिंग अस टू ग्रो। इस कॉन्टेक्स्ट में आज जब पूरे विश्व का हम ये देखते हैं, तो एक जो डिस्कशन और डिस्कोर्स और जो वैश्विक चिंता बनी है वो क्लाइमेट चेंज की बात कर रहे हैं, इनइक्वलिटी की बात कर रहे हैं, असमानता की बात करते हैं। तीसरी जो बहुत बात होती है, आपदाओं से बात हो रही है, आपदाएं, क्योंकि क्लाइमेट चेंज क्या है, उसके कॉन्सिक्वेंसेस की बात हम कर रहे हैं। कॉन्सिक्वेंसेस क्या है, तो फ्लडिंग हो रही है, लैंडस्लाइड्स हो रहे हैं, कई तरह के डिजास्टर्स हो रहे हैं, और सीधा प्रभाव किस पे पड़ रहा है, वो व्यक्ति पे पड़ रहा है, पर्यावरण पे पड़ रहा है, लोगों पे पड़ रहा है, और उसी चीज़ों से हम अपनी चीज़ों को, अपनी विचारधारा को विकसित करते हैं। कोई व्यक्ति हिमाचल में रह रहा है या कोई व्यक्ति अभी उत्तराखंड में रह रहा है, उसकी त्रासदी देखी हो, उसका परिवार अगर विक्षिप्त हो गया हो, या उसके पड़ोस में कोई उसका विक्षिप्त हो गया, कोई उसके मित्र, तो उसका और उसकी एनर्जी पूरी है उस समस्याओं के आसपास दौड़ती नजर आएगी। ऐसे कई चीजें हैं जो हमारे युवा मन को प्रभावित करता है। युवा का जो दूसरा जो पहलू है वो सोचता है कि मुझे रोजगार लेना है, मुझे एक नई जिंदगी जीनी है, एस्पिरेशंस हैं युवाओं के, तो उसमें एक अच्छे कोर्स करने की जद्दोजहद रहती है। देन दे ऑल्सो एस्पायर फॉर गोइंग फॉर अ हाई एंड कोर्सेज लाइक मैनेजमेंट कोर्सेज, IIT, NIT, MBA, और इन सब चीज़ों क्या है, ये लाइवलीहुड से रिलेटेड है सारी चीज़ें, क्योंकि हमें लाइफ और लाइवलीहुड को देखना है, तो लाइवलीहुड के एस्पिरेशंस आते हैं सामने। बेस्ट ऑफ द स्कूल्स में जाएंगे तो हमें बेस्ट ऑफ द अपॉर्चुनिटीज, और फिर उसके बाद एस्पिरेशंस डिफाइन होती है पैकेज में, तो पैकेज क्या है। तो एक युवा का एक दूसरी जो चिंता है वो पैकेज की चिंता है, अच्छी पढ़ाई की चिंता है। तीसरी जो बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि लाइफ जो है यूनिडायरेक्शनल नहीं होता, ये मल्टी डायरेक्शनल, मल्टी डायरेक्शन में कई चीजें होती है। घर में कोई हादसा हो गया तो हम पूरी जो, और कोई युवा है तो सारी जिम्मेदारी अपने कंधों पे लेके उससे उबर कर बाहर आने की कोशिश करते हैं। उसमें युवा की पूरी शक्ति अपने परिवार को सही दिशा में ले जाने की कोशिश में लग जाती है। तो कहने का मतलब है कि एक मल्टी कल्चरल, मल्टी फंक्शनल, मल्टी डायमेंशनल, इन सब चीज़ों में हमारा युवा मन बढ़ रहा है, और उसके कई चीज़ें हैं जहाँ पे हम, या तो हम कहते हैं कि युवा भटक गया है, या युवा कहते हैं सही दिशा में जा रहा है, और दिशा का निर्धारण कौन कर रहा है ये पता नहीं भी कि ये सही है या ये गलत है। तो ये सही गलत के सोच में एक युवा अपना मन बनाता है और उसमें आता है। अब जैसे एक बुद्धा थे, बुद्धा के बारे में इसलिए कह रहा हूँ कि वो भी एक युवा के युवा थे, और बड़े कम उम्र में उनकी शादी हुई, उनको भी पता नहीं था विवाह क्या है, वैवाहिक संबंध क्या होता है, और एक पुत्र का जन्म होता है, फिर उसके पश्चात वहाँ से निकल जाते हैं, क्योंकि युवा का मन था, उस मन में कई चीज़ें जूझ रही थी, और वो एक राजकुमार थे, उनके पिता के पास ऐशो आराम की सारी चीज़ें थी, लेकिन वैभव उनको रोक नहीं पाया अपने पास, वो वैभव से एकदम अलग हो गए। पिता ने कोशिश की कि सांसारिक दुखों का कोई एक्सपोजर नहीं हो उनको, लेकिन जो होता है विधि का विधान होता है, तो वो जो अट्रैक्ट किया उनको, और उसके पास वो स्पिरिचुअल लर्निंग, लाइफ को डिस्कवर करने के लिए निकल गया। उसी में हमारे विवेकानंद जी भी निकले, एकदम यूथ और यूथ आइकन, उनको भी जब कई धर्मों का, और उनके पिताजी कहा करते थे, उनके पिताजी भी काफ़ी अच्छे पद पे थे, और उनके पद पे होने के कारण सुख सुविधाओं की अभाव नहीं था उनके पास, लेकिन उनके विचारों का टकराहट हमेशा इनइक्वालिटीज को लेके हुआ। और खासकर एक बड़ी महत्वपूर्ण किस्सा है उनका, जो कि विवेकानंद जी का बर्थ है, वो उनके पिता हमेशा रखते थे सिगार, रखते थे उनके विजिटर्स के मिलने के लिए, हिंदू के लिए एक, मुस्लिम के लिए एक, ईसाई के लिए एक। तो ये नरेंद्र देव जो थे विवेकानंद जी, वो शैतान बच्चे भी थे, जाते थे और पिताजी से प्रश्नों का अंबार लगाते थे, पिताजी ये क्यों है, ऐसा क्यों है, तो इसमें क्या है। तो उन्होंने कहा कि मैं टेस्ट करता हूँ, तीनों को टेस्ट करते, सबका स्वाद तो एक ही है,
तो इसमें हिंदू के लिए अलग, मुसलमान के लिए अलग और सिख के लिए क्यों अलग अलग है? तो मूल रूप से मैं बात करना चाहूँ कि कई सवाल मन में उठते हैं, जहन में क्वेश्चंस उठते हैं, एंड दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। अगर सवाल आपके उठने लगे मन में, तो आपको लगता है जिज्ञासा जिंदा है और आपको फिर अपने डायरेक्शंस को सही दिशा में ले जा सकते हैं। तो विवेकानंद में जो जिज्ञासा आई और उनका धीरे धीरे ये हुआ कि हमारे देश में ये कास्ट सोसाइटी क्यों बनी, ये रिलीजियस डिवाइड क्यों हुआ, इस पर बड़ी चिंताएं उन्होंने की। और फिर धीरे धीरे उन्होंने कहा कि मूल रूप से ह्यूमन जो है वही सबसे बड़ी चीज़ है। और उसके बाद फिर उन्होंने कार्य करना शुरू किया कि हमारे पुराने साहित्य क्या थे, लोगों ने क्या काम किया, स्पिरिचुअलिज्म आदि आदि। तो हमें जो वातावरण, आज का वातावरण है वो टेक्नोलॉजी का वातावरण है, आज का जो वातावरण है वो इंफॉर्मेशन एक्सप्लोजन का वातावरण है, आज का जो वातावरण है वो क्लाइमेट चैलेंजेस है, क्लाइमेट चेंज का वातावरण है, पोस्ट इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन का वातावरण है जिसमें हम एक टेक्नो रिवोल्यूशन हम इसको कह सकते हैं, जिसमें आईटी रिवोल्यूशन है, जैसे 1947 में इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन हुआ, इसमें नॉलेज का रिवोल्यूशन हो रहा है। तो पूरी दुनिया एक हो गई है नॉलेज के स्तर पर। तो इस कॉन्टेक्स्ट में और कई सारी आपदाएँ आ रही हैं, तो बड़ी अच्छी बात है कि आज यूथ के विचार हमें सुनने को मिलेंगे। और एक युवा वर्ग, एक कहते हैं बिल्कुल नेसेंटली, कुछ किसी बात से प्रभावित ना हो करके, एक क्लीन स्लेट पे एक युवा क्या सोच रहा है और उसकी क्या चिंता बन रही है और उस चिंता पे किस तरह से वो कार्य कर रहे हैं, किस तरह से उसके प्रश्न लगा रहे हैं। हमारा जो चाइल्ड सेंटर्ड डिजास्टर रिस्क रिडक्शन है, जो यूथ पे भी काम कर रहा है, यूथ इसके ड्राइव को ले जाने में बहुत निर्णायक भूमिका अदा कर सकते हैं। जो हमारा आगे आने वाला जेनरेशन है बच्चों का, और जो ये कि यूथ है जिनके हाथ में एक बैटन है, कमांड है, वो चिल्ड्रन से ग्रेजुएट होकर यूथ में आ गए, अब तीसरी श्रेणी में जाएंगे इसके बाद, जब प्रौढ़ होंगे तो उसके बाद फिर वृद्धावस्था आएगी। तो ये ट्रांजिशन जो हो रहा है, तो उसमें अपने एस्पिरेशंस को, समाज के प्रति आपकी चिंता क्या है, आप अपने से बाहर निकल के कंपैशन के बारे में क्या सोच रहे हैं, आप अपने से बाहर निकल के एक परमार्थ के बारे में क्या सोच रहे हैं, दूसरे की सुख के बारे में क्या सोच रहे हैं, और किससे आपको खुशी मिलती है। योर माइंड एंड बॉडी एंड सोल गेट्स वेरी एक्साइटेड, वो कहते हैं ना फुल ऑफ एनर्जी, मन प्रफुल्लित जिसको होता है, प्रफुल्लित वर्ड को आप रेजोनेट करेंगे अगर इंग्लिश में बात ना करके हिंदी में, मन प्रफुल्लित हो गया, उस प्रफुल्लित का जो इकोसिस्टम है अंदर में, वो एक डिफरेंट काइंड ऑफ एनर्जी निकालता है। तो उस तरह की चीज़ों को आप देखें और किस तरह से जो चैलेंजेस है ह्यूमैनिटी के आज, क्लाइमेट चेंज, डिजास्टर मैनेजमेंट, इसमें यूथ एक निर्णायक विक्टिम भी है और एक निर्णायक व्यक्ति भी है जो आगे बैटन ले जा सकता है। तो इस कॉन्टेक्स्ट में मैं आप सबको साधुवाद देता हूँ। इट्स माई हार्टिएस्ट कॉन्ग्रेचुलेशंस दैट आपके एस्पिरेशंस के साथ साथ एक भारतवर्ष या विश्व का निर्माण कैसा हो, आगे का विश्व कैसा लगेगा, आगे के 40 वर्षों में ये विश्व कैसा दिखेगा, और उसके निर्माण की पूरी जो आज कहते हैं जिम्मेदारी है वो आपके हाथ में है। तो हम आपकी मुखारबिंद से ही सुनना चाहेंगे कि आप क्या सोचते हैं, आपकी विचारधारा कैसी बन रही है और आप इसको कैसे ले जाना चाहते हैं, जहाँ पे हमारी संस्था इन तरह के विचारों को नर्चर करके आगे बढ़ा सके। तो धन्यवाद एक बार फिर से, थैंक यू वेरी मच। थैंक यू वेरी मच संतोष सर, एंड स्पेशली जो आपने स्वामी विवेकानंद जी के आइडियाज को और आज के यूथ को जो कनेक्ट किया है, एंड दैट हैज सॉर्ट ऑफ क्रिएटेड कॉन्टेक्स्ट फॉर टुडेज सेशन। सो शैल वी बिगिन विद आवर इंटरेक्शन विद द यंग पार्टिसिपेंट्स? प्लीज प्लीज। थैंक यू सो मच सर। सो अभी हम इसको इंटरैक्शन मोड में करने का सोच रहे हैं कि एक रादर देन हैविंग 30 मिनट लॉन्ग प्रेजेंटेशन फॉर ईच ऑफ आर यंग स्पीकर, वी वुड हैव मोर ऑफ एन इंटरैक्शन एंड सी हाउ डिफरेंटली और हाउ सिमिलरली डू दे थिंक। सो बिफोर आई डू दैट, आई वुड इनवाइट द स्पीकर्स, द यूथ चैंपियंस टू द प्लेटफॉर्म, कि वो दो दो तीन तीन मिनट लेके अपना अपना एक खुद अपना इंट्रोडक्शन दें और उन्होंने क्या डिजास्टर रिस्क रिडक्शन में कर रखा है, क्या उनकी ट्रेनिंग है, क्या उनकी जर्नी रही है अभी तक की, 2-3 मिनट्स आप लीजिए तीनों,
एंड आप हमें बताइए. सो फर्स्ट ऑफ ऑल फर्स्टली आई वुड लाइक टू इनवाइट तरुष टू द प्लेटफॉर्म. तरुष यू मे स्टार्ट, इंट्रोड्यूस योरसेल्फ एंड अपनी थोड़ी सी जर्नी हमें बताइए. हेलो मैम, आई एम ऑडिबल? यस तरुष, यू आर ऑडिबल, राइट. सो फर्स्ट ऑफ ऑल अ वेरी वार्म गुड आफ्टरनून टू वन एंड ऑल प्रेजेंट हियर. मेरा नाम तरुष है और मैं धर्मशाला हिमाचल प्रदेश का रहने वाला हूँ. सबसे पहले तो मैं थैंक करना चाहूंगा एनएडीएम, क्राई और बाल रक्षा भारत का कि आज यूथ डे और युवा दिवस के उपलक्ष्य पे उन्होंने हम जैसे यूथ को ये अपॉर्चुनिटी दी और एक नेशनल लेवल का प्लेटफॉर्म हमें दिया है कि हम अपने विचारों को आप तक पहुंचा पाएं. तो मैं बताना चाहूंगा मैम कि सबसे पहले अगर सिर्फ स्पेसिफिकली डिजास्टर रिस्क रिडक्शन की बात की जाए तो जो मैंने काम किया है, मैंने सबसे ज्यादा काम डायरेक्ट कम्युनिटी के साथ ग्राउंड लेवल पे किया है. जैसे बात की जाए जब कोविड 19 की, जब कोविड की सिचुएशन, जैसे कोविड जैसे एक भयंकर महा भयंकर डिजास्टर को हमने जब फेस किया था तो हम देख पा रहे थे कि उस टाइम जो सबसे ज्यादा, क्योंकि मैं एक एनएसएस का वॉलेंटियर था उस वक्त अपने कॉलेज का, और एक सेवा भावना या यूं कहें कि वॉलेंटियरिज्म मेरे अंदर उस चीज से था. और उस वक्त मैंने फूड डिस्ट्रीब्यूशन जो कि स्लम एरियाज में की थी, इसके अलावा एक बहुत एक हम लोगों ने देखा कि लोगों में सबसे ज्यादा अवेयरनेस की जरूरत है कोविड के प्रति कि किस तरह की प्रिकॉशंस हमें लेनी चाहिए. तो क्योंकि हम बाहर तो जा नहीं सकते थे फील्ड पे, तो हम जो यूथ था, जो धर्मशाला में कुछ हम यूथ थे यहाँ पे, हम लोगों ने एक डिजिटली पेज बनाया फेसबुक का जिसका हमने नाम रखा मिशन कुरो अवेयर. और वो पेज धर्मशाला के एक छोटे से गांव से, विलेज कालापुल से शुरू हुआ था और वो वहां से शुरू होते होते पूरे हिमाचल के 12 के 12 डिस्ट्रिक्ट तक गया. और जितने भी एनएसएस के वॉलेंटियर्स हमारे डिफरेंट डिफरेंट कॉलेज में, डिफरेंट डिफरेंट डिस्ट्रिक्ट में हिमाचल के थे, उन सबको हमने उस पेज के जरिए जोड़ा और डेली एक कुछ ना कुछ डिजिटल कोई ऐसी एक्टिविटी की जिससे हम लोगों को कोविड के प्रति अवेयर कर पाए. और जिसमें मास डिस्ट्रीब्यूशन, फूड डिस्ट्रीब्यूशन या डिजिटली किसी भी तरह से पोस्टर मेकिंग या इस तरह की एक्टिविटीज करके हमने लोगों को अवेयर किया. और आज मुझे बताते हुए बहुत खुशी हो रही है कि वो जो पेज हम कुछ यूथ ने धर्मशाला में बनाया था, वो पेज आज मिनिस्ट्री ऑफ यूथ अफेयर जो एनएसएस का एक ऑफिशियल पेज है वो बन चुका है, जो कि हम लोगों द्वारा यहाँ बनाया गया था मैम. इसके अलावा करेंटली मैं एज अ डिजास्टर मैनेजमेंट इंस्ट्रक्टर काम कर रहा हूँ और मैं गेस्ट फैकल्टी हूँ महात्मा गांधी स्टेट इंस्टीट्यूट ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन चंडीगढ़ में. और इसके अलावा मैं बताना चाहूंगा कि एनडीएमए के साथ जो मैंने काम किया है अभी तक, एनडीएमए के साथ मैंने एक आपदा मित्रा स्कीम थी जो कि एनडीएमए ने लॉन्च की थी, जिसमें मैंने पंजाब के अलग अलग डिस्ट्रिक्ट्स में, लुधियाना, अमृतसर, पठानकोट, संगरूर, इस तरह के अलग अलग डिस्ट्रिक्ट्स में और चंडीगढ़ के 300 कम्युनिटी वॉलेंटियर्स को, टोटल ऑलमोस्ट 3000 कम्युनिटी वॉलेंटियर्स और कम्युनिटी को डायरेक्ट ट्रेनिंग दी थी. और सबसे ज्यादा खुशी तो इस बात की है कि जब हमने वो ट्रेनिंग जिन वॉलेंटियर्स को या जिस कम्युनिटी को हमने वो ट्रेनिंग दी थी, जब अभी रिसेंटली हम लोगों ने देखा था कि चंडीगढ़ में और खरड़ वाले एरियाज में जब वो पानी इकट्ठा हो गया था और बहुत ज्यादा पानी से लोगों को बहुत ज्यादा दिक्कत हो रही थी, तो जब एनडीआरएफ या जो भी रिस्पॉन्स फोर्सेज वहां पे आई थी तो हमारे द्वारा ट्रेन वॉलेंटियर्स ने उनके साथ मिलकर वहां पे रिस्पॉन्स पे भी काम किया था. इसके अलावा मैं बताना चाहूंगा कि एनडीएमए की ही जब आपदा मित्रा स्कीम चली थी तो इनोवेशंस में मैंने एक चंडीगढ़ का आपदा मित्रा लोगो डिजाइन किया था. इसके अलावा इनोवेशंस की अगर बात की जाए तो एनडीएमए की ही आपदा मित्रा बुक जो चंडीगढ़ की थी वो पंजाबी और इंग्लिश में थी, जिसका मैंने हिंदी ट्रांसलेशन किया और उसमें लेटेस्ट डाटा के हिसाब से हैजार्ड प्रोफाइल ऑफ चंडीगढ़ ऐड की थी. और इसके अलावा अगर बात की जाए एनआईडीएम के साथ, तो एनआईडीएम की मैंने दिल्ली में भी ट्रेनिंग अटेंड की थी जो कि वाटरशेड्स के ऊपर थी. उसके अलावा रिसेंटली मैं मशोबरा में, शिमला में एनआईडीएम की एक चाइल्ड सेंट्रिक डिजास्टर रिस्क रिडक्शन पे ट्रेनिंग हुई थी जिसको मैं अटेंड किया मैंने. इसके अलावा मैक्सिपा और चंडीगढ़ में एनआईडीएम की जो भी ट्रेनिंग्स होती है उन सब में मैंने भाग लिया है. और इसके अलावा एक एनआईडीएम की एक वीडियो एडिटिंग कॉन्टेस्ट हुआ था एनआईडीएम का, जिसपे उस वीडियो को मैंने और मेरी टीम ने मिलकर एडिट किया था. और अगर बात की जाए अब चंडीगढ़ एडमिनिस्ट्रेशन की तो चंडीगढ़ एडमिनिस्ट्रेशन के साथ अभी करेंटली मैं सीडीएमपी प्लान अपडेशन पे काम कर रहा हूँ, चंडीगढ़ डिजास्टर मैनेजमेंट प्लान की अपडेशन पे अभी रिसेंटली काम कर रहा हूँ. इसके अलावा अभी जैसे कि हम लोगों को पता है कि रिपब्लिक डे आने वाला है 26 जनवरी, तो चंडीगढ़
एडमिनिस्ट्रेशन अपनी तरफ से एक टेबल्यू डिजाइन करवा रहा है जिसमें मैं काम कर रहा हूँ। एक आपदा मित्रा चंडीगढ़ की झांकी प्रस्तुत की जाएगी जिसपे मैं भी काम कर रहा हूँ। इसके अलावा अगर बात की जाए रिस्पॉन्स की, तो आज से कुछ टाइम पहले, जैसे कि आप सभी को पता है कि हिमाचल ने किस तरह से अभी लैंडस्लाइड, क्लाउड बर्स्ट और फ्लैश फ्लड जैसी चीजों को देखा है, तो उसमें कोटला एक जगह है डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में जहां पे लैंडस्लाइड हुई थी, जिसमें मैंने रिलीफ और रिहैबिलिटेशन में काम किया था। इसमें मैंने फंड रेजिंग अपने धर्मशाला के जो हम यूथ थे, हम सब ने मिलकर एक फंड रेजिंग वस्त्र बैंक जैसे अभियानों की शुरुआत की यहाँ पे। मतलब वो हमारा 3 से 4 दिन का कैंपेन चला था जिसमें एक अच्छा अमाउंट हमने इकट्ठा किया था और कई लोगों ने फूड भी डिस्ट्रीब्यूट किया था। तो हम सब लोग पर्सनली यहाँ से कोटला गए थे और वहां जाके लोगों को, जो कि जिनके घर टोटली डैमेज हो गए थे उस लैंडस्लाइड से, उनको हमने डायरेक्ट उनके अकाउंट में हमने फंड ट्रांसफर किए थे। और लोग जो कि कम्युनिटी हेल्थ सेंटर जो थे गांव के, वहां पे जो लोग रह रहे थे, उन सबको हमने फूड डिस्ट्रीब्यूट किया था। इसके अलावा एक लैंड सब्सिडेंस का केस यहाँ पे आया था डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में, जो कि उसी दौरान हुआ था कोटला के इंसिडेंट के 1-2 दिन बाद, जिसमें एक पहाड़ी पूरी जमीन उसके नीचे धस रही थी, जिसमें वहां के जो लोग थे जो इफेक्ट हो रहे थे, हमने मैंने और मेरे साथ कुछ लोग थे धर्मशाला के, यूथ थे हम सब, और हम सब लोगों ने वहां जाके उनको एक साइको सोशल केयर प्रोवाइड करवाई। इसके अलावा बात की जाए तो अभी करंटली मैं एक एनजीओ इको पहाड़ी, हमने एक रजिस्टर की एक ऑर्गेनाइजेशन नॉन प्रॉफिटेबल, जो हम सब ताकि एक यूथ इकट्ठा हो जाए जो धर्मशाला का, एक जगह आके कुछ अच्छा इस फील्ड में कर पाए। तो अभी हम लोग हर सैटरडे संडे हम सब लोग, जो भी चाहे वो एनएसएस के वॉलंटियर्स हैं, एनवाईकेएस के वॉलंटियर्स हैं, या धर्मशाला में जो भी यूथ ग्रुप्स हैं या फिर जो भी कम्युनिटी ग्रुप्स हैं, वो सब मिलके एक ट्रेनिंग करवा रहे हैं यहाँ पे धर्मशाला में ही, जिसमें हम लोगों को, कम्युनिटी को, जो भी लोग हमारे साथ जुड़ना चाहें, उनको फ्री ऑफ कॉस्ट एक ट्रेनिंग दे रहे हैं, जिसमें हम उनको जो बेसिक चीजें हैं जैसे कि टेंट पिचिंग, फायर सेफ्टी, रिवर क्रॉसिंग या इस तरह की हम चीजें उनको सिखा रहे हैं। तो अभी तक ये सब काम मैं डिजास्टर रिस्क रिडक्शन में कर रहा हूँ मैम। थैंक यू सो मच तरुष, और आपने अपनी सारी एक्टिविटीज अच्छे से एक्सप्लेन कर दी हैं। एंड आल्सो आई वुड लाइक टू गिव यू क्रेडिट कि आपने जो डिजाइनिंग वाला आपका काम है, मैंने पर्सनली देखा है, एंड अभी आई वाज लिटिल पुअर इन दैट, एंड तरुष हैज हेल्प्ड मी आल्सो, सो ही इज नॉट ओनली हेल्पिंग हिज कम्युनिटी बट ही इज हेल्पिंग हिज सीनियर्स एज वेल। सो आई वुड आल्सो लाइक टू थैंक तरुष फॉर दैट, and yes, he has designed that logo and I have personally seen that logo. It's very innovative and very nicely done. And jo inka kotla ka kaam hua tha, that he had shared while they were doing this work, they had asked some suggestions and they had shared what they were doing. It's a commendable work, and wo us time ka work hai jab flooding ho rahi thi, it was happening. aisa nahi tha ki flooding aur landslide खत्म हो गए थे उसके बाद इन लोगों ने किया, उस टाइम पे इट वाज ऑन गोइंग। सो अ बिग बिग अप्लॉज फॉर यू। इट्स वेरी वेरी इंटरेस्टिंग दैट स्टार्टेड विद कोविड-19 एंड देन कंटिन्यूइंग विद द फ्लड्स आल्सो, सो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू सी दैट कंटिन्यूम एंड दे आर आल्सो एंगेज इन द आपदा मित्रा इनिशिएटिव्स। गुड दैट वी कैन लिसन टू अदर्स आल्सो सो दैट वी कैन सी दैट हाउ मच वी कैन लर्न फ्रॉम देम एट दिस स्टेज। वेरी नाइस। Thank you, sir. Excellent. Thank you, sir. And then can we move on to Anjum now? Anjum? Yes, introduce yourself and अपना आप कम शब्दों में बहुत ज्यादा अपना काम जो आपने किया है वो बताइए। Okay, so firstly a very warm good afternoon to all of you. Myself Anjum. Firstly, I want to give my heartiest gratitude for the platform, obviously. Thank you for the opportunity. And I am 18 years old. I am from Dunera. Dunera is a village on the state border of Himachal and Punjab. It is in Punjab, district Pathankot. I am a community volunteer working with full enthusiasm in the field of disaster. And I am currently pursuing my graduation from Government College, Dharamshala. So in the field of disaster, I am a fresher. I pursue my college and I am a NSS volunteer also. I have worked a lot as a volunteer on community level before disaster management also, like
I remember in 2018 there were Kerala floods. So me and my peer group, we decided to raise a fund, and we हम पूरा एरिया अपना जितना विलेज का था और आसपास का था, वी हम होम टू होम गए और डोर टू डोर एक फंड रेज किया और वो केरला फ्लड्स में हेल्प किया. फिर उसके बाद जैसे कोविड 19 आया तो हमने हमारे स्कूल में एक अवेयरनेस कैंपेन किया था पर्सनल हाइजीन को लेके. फिर उसके बाद कोविड में लॉकडाउन लग गए एंड देन हमारे जो एरिया था उनमें पंचायत से डिसाइड किया था कि जैसे आउटस्कर्ट्स ऑफ द जो हमारे टाउन थे वहां पर लेबरर्स रहते थे तो उन्हें फूड डिस्ट्रीब्यूशन में, तो उसमें भी मैं अपने फादर के साथ जाती थी और उसमें किया. फिर उसके अलावा मैं एनजीओ इको पहाड़ी धर्मशाला में ओरिजिनेटेड है, मैं उसके साथ भी जुड़ी हुई हूँ और सैटरडे संडे जो फ्री ट्रेनिंग देते हैं एक छोटे लेवल पे कम्युनिटी को ट्रेन करते हैं रिलीफ के लिए या रिस्पॉन्स के लिए, जिसमें क्लाइंबिंग ग्रैपलिंग रिवर क्रॉसिंग सिखाया जाता है, तो उसमें भी अटैच रहती हूँ. और ऐसे ही धीरे धीरे मैं फिर डिजास्टर मैनेजमेंट में आई. फिर टेक्निकल लेवल पे मैंने दो तीन ट्रेनिंग, जैसे एक ट्रेनिंग मैंने DRR पे MGCPA के साथ लगाई थी. फिर उसके बाद रिसेंटली मशोबरा में जो CCDRR पे ट्रेनिंग हुई थी चाइल्ड सेंट्रिक डिजास्टर रिस्क रिडक्शन पे, मैं उसमें भी पार्टिसिपेट की थी. और रिस्पॉन्स में जो कोटला लैंडस्लाइड थे उसपे मैं फिजिकली तो उस वक्त मैं अपने होम टाउन में स्टक थी रोड कनेक्टिविटीज की वजह से, बट ऑनलाइन जो फंड रेजिंग थी उसमें जितना मुझसे हेल्प हो पाया मैंने किया था. और अभी मैं लुकिंग फॉरवर्ड फॉर ग्रेटर अपॉर्चुनिटीज टू वर्क इन द फील्ड. थैंक यू. थैंक यू सो मच अंजुम. एंड यू आर 18 इयर्स ओल्ड एंड यू आर एट दैट कस्प ऑफ चाइल्डहुड, जिसको हम 18 से कम को चिल्ड्रन मानते हैं एंड उसके बाद हम जस्ट यूथ की उसमें वो करते हैं. एंड यू आर अ वेरी इंपॉर्टेंट पार्टिसिपेंट फॉर अस बिकॉज आप चाइल्ड भी हैं कहीं एंड आप यूथ में भी हैं. सो थैंक यू वेरी मच. एंड यू आर अ फीमेल पार्टिसिपेंट, यंग फीमेल पार्टिसिपेंट, सो वी अप्रिशिएट यू एंड थैंक यू सो मच. एंड नाउ मूविंग ऑन टू अंशुल. सो ओवर टू यू अंशुल, इंट्रोड्यूस योर सेल्फ. नमस्कार, मेरा नाम अंशुल है. तो मैं सबसे पहले NIDM का धन्यवाद करता हूँ जिन्होंने हमें इस लेवल पे हमें मौका दिया अपने शब्द रखने का. तो जो मेरी जर्नी स्टार्ट हुई थी कॉलेज टाइम से, उस टाइम मैं स्कॉटलैंड गाइड में था और उस टाइम हमने ट्री प्लांटेशन पेड़ पौधे लगाना वो कैंपेन और साथ में अवेयरनेस प्रोग्राम चलते थे हमारे, जिसमें हम लोगों को अवेयर करते थे कि अर्थ को सेव रखो, कूड़ा मत फैलाओ और पेड़ पौधे लगाओ. उसके बाद मैंने एक कोर्स किया डिजास्टर मैनेजमेंट का, बेसिक कोर्स किया DDMA का. फिर वहीं से मेरी लाइफ का एक टर्निंग पॉइंट चेंज हो गया. उसके बाद मैंने बहुत से कोर्सेज किए, NDRF से कोर्स किए मैंने मेडिकल में, सर्च एंड रेस्क्यू में. फिर बाद में मैं चला गया कैपेसिटी बिल्डिंग में, जो कम्युनिटी मैंने NDDMA में काम किया DC ऑफिस वहाँ पे कांगड़ा में. तो मैंने वहाँ पे कैपेसिटी बिल्डिंग में काम किया, तो मैंने 8,000 जो हमारी DC डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में थी वहाँ उनको ट्रेन किया, आशा वर्कर आंगनबाड़ी और जितने भी कॉलेज के बच्चे थे उनको मैंने ट्रेन किया. और सबसे अच्छी बात ये रही कि जो 8,000 में से कम 20-25 ऐसे जिन्होंने रिस्पॉन्स किया, जिनको मैंने पढ़ाया था, जिनको मैंने वो ट्रेनिंग दी थी, उन्होंने कम्युनिटी में जाके रिस्पॉन्स किया. एक उसमें से एक लेडीज थी तो उसकी सासू माँ को हार्ट अटैक आ गया, तो जिसको मैंने CPR के बारे में बताया था मेडिकल BLS के बारे में, बेसिक लाइफ सपोर्ट के बारे में, उन्होंने अपनी सासू माँ की जान बचाई और उन्होंने मुझे कॉल किया कि सर आपकी वजह से जो आपने मुझे पढ़ाया था, जो ट्रेनिंग दी थी, आपकी वजह से मेरे घर में जान बच गई. तो उस टाइम मुझे ऐसा बहुत एक मेरे पास शब्द नहीं बताने के लिए कि मुझे ऐसा लगा कि नहीं मैं लाइफ में कुछ एक अच्छा काम कर रहा हूँ. क्योंकि आजकल जो एक यूथ है मैं देखता हूँ हर इंसान पैसे के पीछे भाग रहा है, सबको पैसा चाहिए, जॉब चाहिए, मतलब उनको सिर्फ अपने आप से मतलब है. बट एक्चुअली वहाँ हमारी लाइफ का मतलब क्या कि यूथ क्या है कि औरों के लिए जीना, खुद के लिए नहीं औरों के लिए कुछ करना. जब हम औरों के लिए कुछ करेंगे तो हमारे लिए भी एक रास्ता खुलता है. फिर तब से मेरी लाइफ का फिर टर्निंग पॉइंट चेंज होगा कि नहीं मुझे जो भी करना है अपने यूथ के लिए, ये पूरा भारत जितना भी है सब मेरा परिवार है. और जहाँ भी मैं ट्रेनिंग देता हूँ लोगों को रिस्पॉन्स करता हूँ, मुझे ऐसा लगता है कि इससे मेरा परिवार है. जब मुझे उनका प्यार मिलता है तो ऐसा नहीं लगता मैं अकेला हूँ, इससे मेरी पूरी फैमिली की तरह मुझे एक फैमिली की तरह ट्रीट करते हैं, एक बच्चे की तरह ट्रीट करते हैं. पर कई बार शक भी करते हैं क्योंकि बहुत छोटा हूँ, तो पहले पहले बोलते थे ये क्या पढ़ाएगा हमें, तो खुद बच्चा है. बट ये भी कई बार इशू आते हैं कि तो खुद बच्चा है अभी क्या पढ़ाएगा. बट जब
जाता हूँ, रिस्पॉन्स करता हूँ. मैंने काफी काम किया रिस्पॉन्स टीम में भी, माउंटेन रेस्क्यू में. तो हमारे हिमाचल में मोस्टली टूरिस्ट आता है और पहाड़ों में वो फंस जाता है हाई एल्टीट्यूड पे, तो उनको जब हम जाते हैं रेस्क्यू करने तो शक्ल देखते पहले ही तो खुद बच्चा ये क्या बचाएगा, बट जब हम वहां जाते हैं तो उनको फिर पूरा माउंटेन रेस्क्यू, जो मेरा काम है टेक्निकल रेस्क्यू का, ये रोप स्ट्रक्चर में उनको डालना और उनको नीचे रेस्क्यू करना. तो काफी रेस्क्यू किए फ्लड रिस्पॉन्स में भी. अभी यहाँ पे हमारे हिमाचल में पालमपुर में फ्लैश फ्लड आया था और लोगों के सारे घर चले गए, जितने भी घर थे वो बेघर हो गए. तो वहां पे मैंने काम किया, वहां पे मैंने उन सबके लिए कैंप लगाए, मैंने रिलीफ और फंड अरेंज किया और उनके लिए खाना वगैरह सब कुछ, सबसे फंड रेज किए. सेम जैसे तारुस सर की तरह और मैम की तरह मैंने सेम वैसा काम किया और फंड रेज किए और उनको कम से कम एक हफ्ते तक एक वहां कैंप लगाया. उसमें सब उनको हर चीज प्रोवाइड की, फर्स्ट एड से लेकर हर चीज प्रोवाइड की और उनकी हेल्प भी की, क्योंकि जब फ्लैश फ्लड आया था तो लोगों के घरों में मिट्टी भर गई थी, उनके जो जितने भी जेवरात थे सोना चांदी, तो उनको मैंने हेल्प की अपनी टीम के साथ. मैंने वहां पे एक लीडरशिप दिखाई, मैंने पूरे गांव के जितने भी यूथ थे उनको मैंने इकट्ठा किया और उनके साथ मिलके 15 बंदों के साथ मिलके मैंने हर एक के लोगों के घर गए और साथ में हमने मिलके काम किए, जिनके डॉक्यूमेंट्स थे फाइल वगैरह थी, क्योंकि जब फ्लैश फ्लड आया था तो पूरा मिट्टी में जितना था पूरा घर दब गया था उसके अंदर. तो वहां पे गए, सारा जिनका इम्पोर्टेंट सामान था निकाला, तो इस तरह मैंने वहां पे उनकी हेल्प करी. तो बाकी मैंने 8,000 आशा वर्कर, आंगनबाड़ी और कॉलेज के बच्चों को मैंने ट्रेन किया कैपेसिटी बिल्डिंग में. और इसके साथ में मैंने एनडीएमए के प्रोजेक्ट में काम किया है आपदा मित्र में, जिसमें कि मैंने पंजाब की डिस्ट्रिक्ट में काम किया, अमृतसर लुधियाना, और वहां पे 3,000 वॉलंटियर को मैंने ट्रेन किया है. तो बाकी ओवर टू टर्फी मैम. Thank you so much, Anshul, and thank you for your introduction. And especially, आपकी बातों से यही पता लग रहा है that you have some sort of expertise in, or you're gaining expertise in rescue. तो आपका ये एक जो particular knowledge है, ये I have also interacted with you personally, and I have also learned a lot about rescue from you. So thank you so much for sharing your experience. And जैसे कि आपने अभी एक challenge के बारे में बताया कि young age होने के कारण कई बार लोग आपको सीरियसली नहीं लेते हैं, एवरी टाइम यू इन वन वे और अदर यू हैव टू प्रूव योरसेल्फ. तो यही मेरा क्वेश्चन रहेगा हमारे बाकी दोनों स्पीकर्स से भी कि आपको किस तरीके के जब चैलेंजेस आते हैं, जब आप बाहर जाके पार्टिसिपेट करते हो ऐसी एक्टिविटीज में, तो आपको क्या चैलेंजेस आते हैं. तो समवन इज राइटिंग इन द चैट बॉक्स दैट यू आर नॉट ऑडिबल. So maybe you can correct some, see that. Yes sir, वो मैंने check किया था. The audibility का जो वो है issue, it is with their connectivity. I have checked it 3-4 times and I have also checked it with the co-host. If somebody is finding issues with their video or their audio, it is the issue is with their connectivity. आप एक बार उसको लॉग आउट कीजिए और दोबारा से लॉग इन कीजिए, आपका इश्यू रिजॉल्व होने के चांसेस बेटर हो जाते हैं. सो आप ये ट्राई कीजिए. राइट, यस. सो आई वॉज, यस, सो माई क्वेश्चन वॉज टू द स्पीकर. सो अंजुम टू यू, कि क्या चैलेंजेस आपको आते हैं, आप पर्सनल लेवल पे भी बता सकते हो, सोसाइटल लेवल पे भी, टेक्निकल, ज्योग्राफिकल, कोई भी इस तरीके की आपको दिक्कत जो इस पार्टिसिपेट करने में आती है, वो आप हमें थोड़ा सा बताएं. यस मैम, तो सबसे पहली बात तो चैलेंजेस, सबसे बड़ा चैलेंज मेरे लिए जो रहा है इस फील्ड में, सबसे बड़ा यही रहा है कि जैसे पता है कि पता नहीं कहाँ पर काम करना है या कहाँ पर ट्रेनिंग लगानी है, तो कहीं बाहर जाना होता है तो सबसे बड़ी दिक्कत आती है फैमिली कन्विंस करने की, क्योंकि पर्सनली एक तो मैं अभी बहुत छोटी हूँ, एक यंग एज पे हूँ, और इतना मैं घर के बाहर रही नहीं हूँ. 12th तक मैं घर में, मतलब पास में था स्कूल, तो 12th तक वहीं से कंटिन्यू किया है, और उसके बाद कॉलेज में धर्मशाला ज्वाइन की हूँ. तो फैमिली को कन्विंस करना कहीं भी जाने के लिए एक बहुत बड़ी दिक्कत है, और एज ए विमेन वो सेफ्टी के लिए बहुत ज्यादा कंसर्न रहते हैं मेरी, और उन्हें सच में लगता है कि पता नहीं अब कहीं सही फील्ड में है, गलत फील्ड में है,
और अपने लिए सही करिए या गलत करिए, तो उन्हें कन्विंस करना कि मैं सही हूँ, सेफ हूँ और कुछ अच्छा ही कर रही हूँ, एक बहुत बड़ा चैलेंज रहा है। दूसरा एज का ही कि यंग एज है, बहुत कुछ आगे सोच रही हूँ, नया नया वर्ल्ड देख रही हूँ, तो वो भी चैलेंज रहता है कि किस तरीके से किस फील्ड में जाना है। उसके बाद मुझे थोड़े से फाइनेंशियल आते हैं कि जैसे अभी मैं खुद तो कमाती नहीं हूँ, तो कहीं जाना होता है तो उसके फाइनेंसिस जब बेयर करने पड़ते हैं तो वो पेरेंट्स पे पड़ते हैं, तो फिर थोड़ा सा वो भी रहता है कि किस तरीके से कैसे होगा। और उसके बाद अभी मैं जैसे साथ साथ में स्टडीज कर रही हूँ, मैं ग्रेजुएशन परस्यू कर रही हूँ, मैं सेकेंड ईयर में हूँ, आई एम डूइंग BA इकोनॉमिक्स मेजर एंड मैथमेटिक्स माइनर। तो ट्रेनिंग और स्टडीज को बैलेंस करना, दोनों चीज़ों को टाइम देना और टाइम किस तरीके से मैनेज करना है, इन इसमें भी मतलब चैलेंज मैं फेस करती हूँ। बाकी सोसाइटल चैलेंजेस यही हैं कि एक तो लोगों को इतना पता नहीं है कि डिजास्टर मैनेजमेंट में किस तरीके से काम होता है, और दूसरा ये कि लोग ज्यादातर सोचते हैं कि डिजास्टर्स में काम तो लड़के करते हैं, तो फिर थोड़ा सा वो भी रहता है कि एज ए वुमेन आपका क्या ही काम है उधर, आप कैसे फील्ड में काम करोगे। तो वो वाले चैलेंजेस अब देख रही हूँ, धीरे धीरे डील भी कर रही हूँ। मेरी फैमिली को कन्विंस करना मेरा मेजर चैलेंज होता है, अगर वो कन्विंस हो जाएं तो मैं कम ही चीजों की ज्यादा मतलब इतना नहीं सोचती हूँ, बट फैमिली के लिए थोड़ा रहता है। ओवर टू यू मैम। थैंक यू सो मच अंजुम, एंड आई एम रियली प्लेजेंटली सरप्राइज्ड कि आपने इतने अच्छे वे से बहुत ही क्रिस्प पॉइंट्स में हमें अपने चैलेंजेस बताए, जो कि बहुत ही रियल चैलेंजेस हैं, एंड अ फ्यू ऑफ देम इवन आई मायसेल्फ हैव फेस्ड। सो यस, वी विल टॉक अबाउट दीज मोर, कुछ सोल्यूशन ओरिएंटेड भी हम बातचीत करेंगे इसके ऊपर, एंड थैंक यू फॉर दैट। एंड ओवर टू यू सरोज, फॉर व्हाट आर द चैलेंजेस दैट यू फेस। यस मैम, तो मैम जो सबसे बड़ा चैलेंज मुझे इस फील्ड में या इस एरिया में जो मुझे लगता है वो है कि मैम स्पेसिफिकली अगर मैं धर्मशाला की बात करूँ, तो धर्मशाला में मैम बहुत कम लोग हैं, या फिर या यूं कहें कि हम कुछ ही लोग हैं जो इस फील्ड में काम कर रहे हैं। तो जब भी हमारे आस पड़ोस वाले या हमारे रिलेटिव हमसे पूछते हैं कि आप लोग क्या करें, क्योंकि यहाँ पे मैम लोग अवेयर नहीं है, या जैसे अगर हमें मास्टर्स भी करनी हो डिजास्टर मैनेजमेंट की स्टडी की भी अगर बात की जाए, तो धर्मशाला में कोई ऐसा कॉलेज नहीं है जहाँ पे डिजास्टर मैनेजमेंट के बारे में पढ़ा जाए या लोग इस फील्ड के बारे में अवेयर हों। तो सबसे बड़ा चैलेंज तो यही आता है कि हमसे पूछा जाता है कि आप इस फील्ड में क्या कर रहे हो, इस फील्ड में जाने से अच्छा अपना फ्यूचर सिक्योर कर लो, पहले अपने आप को स्टेबल कर लो, बाद में कम्युनिटी की मदद करो। जैसे मैंने आपको पहले भी बताया कि मैं कम्युनिटी के साथ डायरेक्टली अटैच रहा हूँ, शुरू से ही स्लम्स के साथ काम किया है मैंने, तो वो सब चीजें जब मैं करता हूँ तो इवन मेरी फैमिली की तरफ से मुझे दिक्कत आती है कि क्यों मैं अपना फ्यूचर देखने की बजाय, अपने करियर को ना देखने की बजाय क्यों इसी फील्ड में काम करना कर रहा हूँ। सबसे बड़ा जो चैलेंज है वो ये फेस कर रहा हूँ मैम। इसके अलावा जो दूसरा चैलेंज जो इस फील्ड में मैं फेस कर रहा हूँ मैम, कि हम लोग बहुत यंग फेसेस हैं, और लोगों को या किसी को भी अगर हम एडमिनिस्ट्रेशन लेवल पे भी बात की जाए, एडमिनिस्ट्रेटिव चैलेंज की भी बात की जाए, तो ये है कि हम लोगों के यंग फेसेस की वजह से लोग हम पे बिलीव नहीं कर पाते हैं कि क्या ये लोग कुछ कर पाएंगे। ऑफकोर्स हमारे पास एक्सपीरियंस कम है, बट यूथ के पास एनर्जी बहुत ज्यादा है। हम क्योंकि मैम हम बढ़ेंगे तभी जब हम कुछ सीखेंगे, तो सबसे बड़ा चैलेंज एक ये भी है कि यंग फेसेस की वजह से हमें बहुत इशू आता है। और इसके अलावा मैम एक फाइनेंशियली चैलेंज है यहाँ पे, क्योंकि अभी जो हमारी एज है इस एज में वही सेम बात की हम मैक्सिमम यूथ को होता है कि अपने आप को एक स्टेबल पोजीशन पे ले आए, अपने फ्यूचर को सिक्योर कर लें, अपने करियर को सिक्योर कर लें, तो इस टाइम पे बाहर जाकर इस फील्ड में स्टडी करना या डिजास्टर मैनेजमेंट पे कुछ काम कर पाना वो एक चैलेंज मैम हमारे सामने इस वक्त है यहाँ पे। राइट, थैंक यू तरुष, एंड ओवर टू यू अंशुल, आप बताइए आपको किस टाइप की दिक्कत। पहले आपने अपना एज का तो ऑलरेडी बता चुके हैं, एंड बाकी दोनों जन ने भी एज का बताया है कि डेफिनेटली उससे इशू कुछ ना कुछ आते हैं, एंड आप उसके अलावा आप बताइए आपको क्या चैलेंज आपने फेस किया है अपने काम में। मैम जब हम रिस्पॉन्स में जाते हैं तो पहली बात लोग तो सुनते नहीं है, क्योंकि लोग ऐसे लेते हैं आपको हल्के में लेते हैं कि ये बच्चे हैं ये क्या कर लेंगे, हंसते हैं। दूसरी चीज कि फाइनेंशियली दिक्कत आती है, क्योंकि जब हम जहां में हम काम करते हैं फ्री में फ्री ऑफ कॉस्ट काम करते हैं, रिस्पॉन्स टीम में जाते हैं तो मतलब हमें
एक फ्री में काम करते हैं, हमें मतलब अच्छा लगता है हेल्प करना, लोगों की जान बचाना, बट कहीं ना कहीं हमें फाइनेंशियली दिक्कत आती है कि जो अपना इक्विपमेंट लेके, अपना खर्चा करके, सब कुछ लेके हम लोगों की जान बचा रहे हैं, बट कहीं ना कहीं फैमिली से सुनना पड़ता है कि पहले अपना देख लो, पहले तब किसी और का देखना। तो मैम मतलब मैं ये चाहता हूँ कि थोड़ा ये हो जाए कि फाइनेंशियली कहने की मतलब थोड़ा अगर इस फील्ड में हम काम भी करें तो थोड़ा बहुत फाइनेंशियली मतलब हेल्प मिले गवर्नमेंट की भी या कहीं से हेल्प मिल जाए, ताकि ये रिस्पॉन्स टीम में काम भी करें और अवेयरनेस वगैरह हो जाए। क्योंकि मैम दिक्कत ये भी है कि कहने के विलेज लेवल पे ना जब भी कोई डिजास्टर होता है या कुछ भी छोटा सा रख लो, अब मेन जो लीड करता वो जिसको फर्स्ट रिस्पॉन्डर होते हैं वो लेडीज होती हैं मैम, जो घर की लेडीज होती हैं। अब रिसेंटली मैं बात करता हूँ, मेरे पड़ोस में एक बच्चे ने सिक्का खा ली था, तो सिक्का उसके गले में चला गया, तो उसको कोई पीठ से मारा था, कोई सिर से मारा था, तो बेचारा उसको काफी मार पड़ी थी उसको वहां पे, मतलब उसको सिक्के को निकाल रहे थे। तो वहां पे मैं गया एकदम से देखा, तो मैंने उसको पहले मैंने रोका कि आप ऐसा मत करो, और उसको मैंने एबीए फॉरन बॉडी जो मेथड होता है उस मेथड से सिक्के को बाहर निकाला। तो कहीं ना कहीं मैंने देखा कि विलेज लेवल पे भी एक अवेयरनेस नहीं है लेडीज में भी, क्योंकि फर्स्ट रिस्पॉन्डर घर में हमारी लेडीज हैं, क्योंकि गुरु ब्रह्मा गुरु विष्णु गुरु देवो में गुरु साक्षात तस्मै गुरु वे नमः, सबसे बड़ी जो गुरु होती है हमारी मदर होती है, मदर से सब कुछ सीखते हैं। तो कहीं ना कहीं जो अवेयरनेस है वो विलेज पे लेवल पे होनी चाहिए, जो जितने भी मदर्स हैं जो औरतें हैं, क्योंकि सबसे वही हमें सब कुछ सिखाती हैं, वहीं से हम सीखते हैं मदर से कि हमें हमारे लिए क्या अच्छा है क्या बोलते हैं, तो ये चीज भी होनी चाहिए मैम। बाकी ओवर टू। यस थैंक यू सो मच अंशुल। एंड अभी जैसे आप लोगों ने बताया कि आपके इतने सारे चैलेंजेस हैं, फिर भी आप लोग काम कर रहे हो, सो आप अपना अपना एक या दो कोई मोटिवेटिंग फैक्टर बताओ कि इवन आफ्टर दिस चैलेंजेस यू स्टिल कीप ऑन वर्किंग। एंड अब आपने बताया कि फ्यूचर में भी आप करना चाहते हो, सो व्हाट इज दैट सिंगल थिंग दैट ड्राइव्स यू? सो चलो लेट्स स्टार्ट विद अंशुल, बिकॉज हम हमेशा उसके पास लास्ट में आते हैं। सो अंशुल आप बताइए एक या दो मोटिवेटिंग जो आपके लिए सबसे बड़े फैक्टर्स हैं that keeps you moving, क्यों कर रहे हो आप ये? मैम हमारे यहाँ कांगड़ा में एक यहाँ पे फेस्टिवल होता है रली पूजन, उसमें हम नदी में जाते हैं और वहाँ पे भगवान की मूर्तियां पानी में बहाते हैं। तो एक बार हुआ ये कि वहां पे एक लड़का था वो पानी में डूब गया, तो सब सोच रहे मजाक कर रहा है पानी में डूबा नहीं है, और मुझे लगा सच में पानी में डूब गया। मैं उसके पास गया, उसकी जान बचाई, उसको वहां से बाहर निकाला मैंने, और जब उसको बाहर निकाला उसकी मदर मेरे को से लगी आप सच में मेरे लिए भगवान, और आपकी वजह आपने मेरे मतलब बच्चे को दूसरा जीवन दान दिया है, तो आज जिंदा है वो आपकी वजह से। तो जब भी वो मुझे मिलते हैं तो हमेशा मुझे याद करते हैं कि ये जो बच्चा अगर जिंदा है वो आपकी वजह से, वरना जिंदा नहीं होता। उस टाइम क्या होगा, उसकी मदर भी पैनिक हो गए, वो भी पानी में लगे जाने, इवन उनको भी तैरने नहीं आता था। तो उस टाइम मैंने उनको शांत किया, उनको मैं बाहर निकाला कि आप अंदर मत जाओ, वरना मुझे दो दो जाने बचानी पड़ेगी एक साथ। तो उस टाइम मैं खुद बच्चा था, 18 साल का था। फिर मैंने तब से मेरे को मोटिवेशन मिली कि नहीं मुझे इस फील्ड में आगे जाना चाहिए और उनकी जान बचानी चाहिए। फिर मैंने रिस्पांस टीम में काम किया माउंटेन्स पे, तो वहां पे मैंने जब लोगों के चेहरे देखे, जब मैं वहां पे रिस्पांस टीम में अपनी रेस्क्यू टीम के साथ आता था, तो लोग हमें देखे खुश होते थे कि हमें कोई बचाने के लिए आया है, क्योंकि हम कहीं किसी से उम्मीद रखते हैं, वो हम हमें देख के एक उम्मीद रखते थे कि हमें पक्का बचा लेंगे। तो वहीं से मेरे को मोटिवेशन आई कि नहीं हमें इस फील्ड में काम करना चाहिए और आगे बढ़ना चाहिए। और सच में मुझे मैम अच्छा भी लगता है जब मैं किसी की हेल्प करता हूँ, तो रात को मैम जो सुकून मिलता है ना मैं बता नहीं सकता हूँ आपको, एक अच्छी नींद आती है किसी की हेल्प करके। और सबसे बेस्ट काम मुझे मैम ये लगता है कि हम किसी की जान बचा रहे हैं, किसी सबसे बेस्ट काम है मैम लाइफ का। और सबसे बड़ी मैम मेरे को देश सेवा भी ये लगती है, हम लोग कम्युनिटी में जा रहे हैं, उनको ट्रेन भी कर रहे हैं, रिस्पॉन्स भी कर रहे हैं, रिलीफ भी कर रहे हैं, तो मैम सबसे बेस्ट काम है मैम लाइफ का। और इन सबसे बड़ा धर्म भी है मैम इंसानियत। बाकी ओवर टू मैम। तो मतलब आपका मोटिवेटिंग फैक्टर मतलब सबसे ज्यादा लग रहा है एक सेंस ऑफ अचीवमेंट जो आपको, और एक रिकॉग्निशन जो आपको मिल रही है, जान बचाना आपको लग रहा है कि सबसे यू नो नोबल काम है, इसीलिए शायद आपका झुकाव भी रेस्क्यू की तरफ ज्यादा है। सो थैंक यू फॉर दैट। एंड मूविंग ऑन टू तरुष। तरुष आपका मोटिवेटिंग फैक्टर क्या है? हेलो मैम। मैम मोटिवेटिंग फैक्टर बताने से पहले मैं रीजन बताना चाहूंगा क्यों मैं इस फील्ड से जुड़ा। मैम सच बताऊं तो बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं था इस फील्ड में, बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं था। मैं इस फील्ड में मजबूरन जुड़ा हूं मैम। मैम मैं धर्मशाला में एक ऐसे विलेज से बिलोंग करता हूं जो कि हर साल मैम मतलब हमारे घर के आसपास लैंडस्लाइड जैसे केसेस, क्योंकि
मेरा जो विलेज है मैम थोड़े हाई एल्टीट्यूड पे है, तो वहाँ पे ऑलमोस्ट जितने भी घर हैं सभी मिट्टी के घर हैं। सॉरी आई एम इंटरप्टिंग, आप अपने विलेज का नाम बताएंगे प्लीज अपना? मैम विलेज कालापुल मैम, कालापुल मैम। यस मैम, धर्मशाला। यस मैम, यस मैम, यस मैम। तो मैम कालापुर और तरुष आपका वो ऑडियो चला गया है, आप अपना वीडियो स्टॉप करके ऑडियो चला सकते हैं अगर इंटरनेट कनेक्टिविटी का इश्यू है तो। हाँ जी, आपका नहीं आ रहा है ऑडियो, आप एक बार उसको म्यूट करके अपने आप को फिर से अनम्यूट कीजिए। अब देखिए आ रहा है, राइट अभी देखो, अभी देखो मैम आ रही है, आ रही आवाज आ रही है। हाँ जी, था कि धर्मशाला के कुछ ऐसे रीजंस हैं जिनकी अगर स्पेसिफिकली अगर मैं बात करूं तो बो वैली है एक, और स्लेट गोदाम है, कुछ ऐसे विलेजेस हैं जहां पे हर साल हमें लैंडस्लाइड और लैंड सब्सिडेंस जैसे केसेस हमें देखने को मिलते हैं। तो मैम मेरी फैमिली भी, जब मैं बचपन में बहुत छोटा था तो मैम मेरा जो घर है वो भी इसके चपेट में आया था, और मेरे घर को भी मैंने फेस देखा है, मतलब टूटते हुए देखा है मैम, तब मैं बहुत छोटा था। और मैम मैंने अपनी फैमिली को सच में मैम रोते हुए देखा है मैंने अपनी फैमिली को, और वो मेरा एक पहला ड्रिफ्ट था जब मैं आई थिंक मैं प्लस वन टू या प्लस वन में था, और मैम वो मेरा एक पहला ड्रिफ्ट था इस फील्ड के बारे में सोचने के लिए कि क्या है ये डिजास्टर्स, क्या ये सब चीजें क्या है। तो उसके बाद जैसे कि मैंने ग्रेजुएशन तो हॉस्पिटैलिटी एंड टूरिज्म में की मैम ना, तो जब मैं ये मेरा पहला ड्रिफ्ट था मैम डिजास्टर मैनेजमेंट के बारे में सोचने के लिए। दूसरी चीज मैम क्या हुआ कि जब मैंने ग्रेजुएशन तो मैंने टूरिज्म एंड हॉस्पिटैलिटी में की, लेकिन जब मैं कॉलेज में था तो मैं होटल्स में पार्ट टाइम जॉब किया करता था। तो मैंने उस टाइम देखा कि किस तरह से हिमाचल ने और स्पेसिफिकली धर्मशाला ने किस तरह से मतलब इकोनॉमिकल लॉस देखा मैम अपने आसपास। जब ये सब चीजें मैंने देखी कि टूरिज्म हिमाचल ऑफकोर्स टूरिज्म पे 70% 80% डिपेंडेंट है, और जब मैंने देखा कि इतना ज्यादा लॉस हो रहा है, इवन अपनी फैमिली के साथ जब मेरे साथ ये चीज हुई तो मैं इसको बहुत कनेक्ट कर पा रहा था मैम, अपने साथ पर्सनली बहुत कनेक्ट कर पा रहा था। फिर मैंने थोड़ा सा पढ़ा और मैं पर्सनली डीडीएमए, जो यहाँ डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा का डीडीएमए है, डिस्ट्रिक्ट डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी, वहां गया और वहां पे मैंने उनसे रिक्वेस्ट की कि मुझे आपके साथ काम करना है, मुझे सीखना है, मुझे जानना है इसके बारे में। और मैंने एज अ वॉलंटियर डीडीएमए के साथ काम किया, और यहाँ पे डीडीएमए उस टाइम एक आपदा वीर स्कीम चली थी हिमाचल में, तो सबसे पहली जो ट्रेनिंग डिजास्टर रिस्क रिडक्शन की मैंने आपदा वीर की 3 डेज की बेसिक ट्रेनिंग थी, जिसमें हमें जो ये टर्मिनोलॉजीज हैं डिजास्टर मैनेजमेंट में, हैजार्ड, वल्नरेबिलिटी, इन सब चीजों के बारे में मैंने सीखा, और मेरे को और डीपर नॉलेज इसके बारे में पता लगी। तो मैम उसके बाद धर्मशाला एडमिनिस्ट्रेशन ने मुझे मौका दिया कि मैं एनडीआरएफ के साथ ट्रेनिंग लगाऊं, और एनडीआरएफ बठिंडा में मैम मैंने इंस्ट्रक्टर कोर्स किया और डिजास्टर मैनेजमेंट के बारे में और ज्यादा समझा। और मैम मैं क्योंकि डायरेक्टली इस चीज को कनेक्ट कर पाता हूँ अपने साथ और कम्युनिटी के साथ, तो यही मैम एक मोटिवेशन है मेरे लिए कि मतलब मेरे जैसी और भी बहुत ज्यादा फैमिलीज थी जो इफेक्ट हो पाती थी, और वो सब बच्चे, तब मैं भी क्योंकि बच्चा था और मैं उस चीज को उस टाइम भी रिलेट कर पा रहा था, यही चीज है जो मुझे मोटिवेट करती है कि इस फील्ड में मैं और ज्यादा काम करूं। और मैम एनआईडीएम, HPSDMA, इस तरह की एजेंसीज जब हमें सपोर्ट करती है मैम, सच में बहुत मोटिवेशन मिलती है कि एटलीस्ट हम लोग कुछ ना कुछ इस फील्ड में इनपुट अपना दे पा रहे हैं, कुछ ना कुछ अच्छा काम कर पा रहे हैं मैम। थैंक यू तरुष। एंड मूविंग ऑन टू अंजुम, अंजुम आप बताइए आपका क्या मोटिवेटिंग फैक्टर्स है कि आप इसमें, जैसे आप बता रहे हो आप एक फ्रेशर हो, अभी आपने सिर्फ बिगिन किया है, तो आगे आप कह रहे हो मैं करना चाहती हूँ काम, बट देन देयर आर चैलेंजेस जो आपने बताए हैं, तो मतलब What is your motivating factor? क्या रीजन है कि आप इस काम के साथ जुड़े रहना चाहते हैं? मैम जैसे अभी तरुष सर ने एक अपना खुद का जो उनके साथ हुआ है वो उन्होंने सुनाया, तो मेरी भी एक जैसे एक छोटा सा इंसिडेंट है जैसे मैं बताती हूँ। तो हमारा जो मेरा घर दुनेरा में है, और मैंने अभी आपको बताया कि वो पंजाब हिमाचल बॉर्डर्स में है, और मेरा जो स्कूल था वो हिमाचल में था, दुनेरा पंजाब में है, तो हिमाचल दुनेरा से सुलियाली मेरे स्कूल का जो डिस्टेंस था वो 11 किलोमीटर था। तो जो रोड्स थे वहां पर ना लैंडस्लाइड्स बहुत ज्यादा थे, मतलब बहुत ही ज्यादा लैंडस्लाइडिंग थी उस एरिया में।
तो आप मानो जैसे जैसे मॉनसून सीजन आएगा पक्का है कि एक महीने की तो हमें छुट्टी रहेगी, और उसके बाद भी जब स्कूल फिर से चलेंगे तो हमें लगभग कोई 30 किलोमीटर हमें वो रोड पड़ जाएगा जिससे हम स्कूल जाएंगे। तो जब हम छोटे होते थे तब तो बहुत खुशी होती थी कि एक महीना छुट्टी रहेगी और उसके बाद भी स्कूल जाएंगे, तो 30 किलोमीटर मतलब आप मान लो कि पहाड़ी एरिया है तो एक घंटा से ऊपर ही लग जाएगा पहुंचने में। तो हम छोटे होते तो बहुत खुश होते थे कि आराम से घूमते घूमते जाएंगे और बीच में एक महीने की छुट्टी भी आएगी। पर जैसे ग्रेजुअली क्लासेस इंक्रीज होती गई, स्टडीज का स्ट्रेस ज्यादा होता गया और एग्जाम्स वगैरह का होता गया, तो फिर जो स्टडी लॉस इस वजह से हो रहा था ना वो फील होने लगा। और फिर उसके बाद मैं अपना जैसे एरिया बताती हूँ, तो हम दुनेरा जो विलेज है वो ढलोजी से 30 किलोमीटर दूर है, मतलब ढलोजी के रास्ते में आता है। तो ढलोजी एक हिल स्टेशन है, तो दुनेरा में जो मैक्सिमम ऑक्यूपेशन है वो टूरिज्म ओरिएंटेड ही है। तो शॉपकीपर्स हैं या बिजनेसेस हैं वो टूरिज्म ओरिएंटेड बिजनेसेस हैं। तो जैसे ही कोई डिजास्टर आएगा, रोड ब्लॉक हो जाएगा या लैंडस्लाइड आएगी, तो सबसे मेन चीज जो होगी वो जो है वो शॉप्स बंद हो जाएंगी, कनेक्टिविटीज टूट जाएंगी, और उस वजह से वहां का जो डेली लाइवलीहुड है उस पर बहुत इम्पैक्ट पड़ता है। और ये मैंने खुद देखा इम्पैक्ट होते हुए, कोविड के टाइम पे भी सेम जैसे सब बंद हो गया तो उस पर बहुत इम्पैक्ट रहा। और रिसेंट में जैसे हिमाचल में अभी हमने देखा कंडीशंस जो क्लाइमेट की रही, तो धीरे धीरे जैसे ग्रेजुअली कुछ कुछ चीजें जो हैं वो जुड़ती हुई एक चेन बनाती हैं। मेरा इंटरेस्ट पहले से वॉलंटियरशिप में था, मैंने जैसे बताया कि 2018 में मैं 9th क्लास में थी और हमने एक ग्रुप ऑफ फ्रेंड्स ने डिसाइड किया कि हम डोनेशन इकट्ठी करेंगे और हम लोग चल पड़े। तो धीरे धीरे इंटरेस्ट तो मेरा था, और फिर जैसे मैं इको पहाड़ी के साथ जुड़ी तो फिर उसके बाद मुझे एक प्लेटफॉर्म मिला कि मैं अपने इंटरेस्ट को और डेवलप कर सकती हूँ, एनकरेज कर सकती हूँ, एनहेंस कर सकती हूँ, इस फील्ड में काम किया जा सकता है। फिर धीरे धीरे चीजें जो मैं सोचती हूँ कि अब मैं चाहती हूँ कि मैं इतना काम करूँ कि आगे किसी भी बच्चे को वो रोड कनेक्टिविटी वाली दिक्कत कम आए, तो इसलिए ये छोटी छोटी चीजें जो एक चेन बनाती हैं, तो इसलिए मैं इस पे कनेक्ट रहना चाहती हूँ, इस पे काम करना चाहती हूँ और आगे फ्यूचर में कोई ना कोई इम्पैक्ट मेरी तरफ से रहे, इतनी कोशिश है। थैंक यू। थैंक यू अंजुम। और ये जो आपने बात बताई है ना अभी स्कूल कनेक्टिविटी की, ये हमने भी बहुत ही सीरियसली इस चीज के बारे में नोट, स्पेशली इस बार जब फ्लडिंग हुई है हिमाचल में एंड इवन चंडीगढ़ वगैरह में, तो बच्चों की अगर तो छुट्टियां पड़ गई ठीक है, नहीं पड़ी तो बच्चों की जो कनेक्टिविटी है स्कूल की, इसको हमने बहुत सीरियसली नोटिस किया था। एंड हमने अगस्त में एक वेबिनार किया था, उसमें डॉक्टर राका एंड मिंटू देवनाथ सर देवर स्पीकर, तो हमने बात की थी अबाउट स्कूल सेफ्टी ड्यूरिंग मॉनसून। तो वेरी राइट, आपने करेक्ट उसको बिल्कुल बात की नब्ज को पकड़ा है कि ऐसा होता है एंड दैट्स क्वाइट अ मोटिवेटिंग फैक्टर। सो थैंक यू सो मच। एंड ऑफ कोर्स लाइक आई एम सेइंग, सो कहीं भी जो हमारी पूरी डिस्कशन हो रही है, हम एक किसी आपके पॉइंट्स को नोट कर रहे हैं एंड अपने लेवल पे हम सॉल्यूशन ओरिएंटेशन की तरफ हम जाएंगे। तो अब इसके बाद एक क्वेश्चन आता है कि अब फ्यूचर में आप कैसे देखते हो इस डिजास्टर रिस्क रिडक्शन को, क्लाइमेट चेंज अडेप्टेशन को क्या देखते हो, क्या आप इसको एज अ, बिकॉज लाइक यू सेड एज अ यंग पर्सन यू हैव टू यू नो हैव अ करियर ओरिएंटेशन फॉर इंडिविजुअली, अपने आप के लिए भी, अपनी फैमिलीज के लिए भी, एंड मतलब आप करियर ओरिएंटेशन तो डेफिनेटली चाहिए, तो क्या आप इसको एज अ करियर देख रही हैं या आप करियर किसी और चीज में बनाना चाहते हैं, एंड इसको आप एक वॉलंटियरिंग की हद तक देखते हैं या किसी और तरीके से देखते हैं, तो ये आपसे हम जानना चाहते हैं। तो लेट्स स्टार्ट विद एनीवन आउट ऑफ यू, लेट्स स्टार्ट विद अंजुम ओनली, कि आप कैसे इसको व्यू करते हो, फ्यूचर की क्या एक्सपेक्टेशंस हैं विद रिस्पेक्ट टू दिस फील्ड। मैम इसे मैं प्रोफेशनली करना चाहती हूँ कि नहीं चाहती हूँ, वो बात का क्वेश्चन है। पहली बात ये कि मैं 100% श्योर हूँ कि मैं इसे एक बहुत लॉन्ग टाइम और लॉन्ग विजन अप्रोच की तरह देखती हूँ। मैं सच में, मैं जितना भी अभी सीखी हूँ इतना मैं समझ गई हूँ कि ये कुछ दिनों में कवर होने वाला टॉपिक नहीं है। वी नीड टाइम, वी नीड स्टडीज, वी नीड दिस रिसर्च। तो मैं इसे एक लॉन्ग टाइम और लॉन्ग विजन अप्रोच की तरह देखती हूँ, और
बिल्कुल मैं DRR को मतलब एक ऐसे देखती हूँ कि जैसे मैं हूँ, तो मेरे साथ हर एक यूथ इसको इक्वली इम्पोर्टेंट समझना शुरू कर दे, उस हद तक तो मैं इसे देखती हूँ. एटलीस्ट सारे लोग डिजास्टर कितना एक डेप्थ वाला टॉपिक है उतनी चीज समझ जाएंगे, तो आई थिंक काफी हद तक डिजास्टर रिस्क रिडक्शन का काम जो है वो हो जाएगा. अब जब करियर की बात आती है तो मैं प्रोफेशनली भी इसको परस्यू करने में, फिलहाल जैसे मैंने अभी आपको बताया कि मैं ग्रेजुएशन कर रही हूँ, सेकेंड ईयर में हूँ, और अभी मैं सारी फील्ड्स के लिए ओपन हूँ, और अगर मुझे अपॉर्चुनिटीज मिलेंगी तो मैं बिल्कुल इसको प्रोफेशनली भी आगे परस्यू करना चाहूंगी, मुझे कोई दिक्कत नहीं है. पर ये बात पक्की है कि एज अ वॉलंटियर, क्योंकि कहते हैं वंस अ वॉलंटियर ऑलवेज अ वॉलंटियर, तो मैं वॉलंटियर हूँ और वॉलंटियरशिप मैं हमेशा इसमें कंटिन्यू करूंगी. थैंक यू. वेरी वेल सेड, आपने बहुत अच्छे वे से उसको बताया है. एंड एट द एज दैट यू आर, एंड आई थिंक दिस इज अ परफेक्टली यू नो गुड थॉट प्रोसेस जो आपकी है, सो आई मस्ट अप्रिशिएट यू. यू वेरी वेरी इम्प्रेसिवली यू हैव यू नो डिस्क्राइब्ड इट. अंशुल आप बताइए, आपका क्या फ्यूचर प्लान्स हैं इस पूरे एरिया को लेके, डिजास्टर रिडक्शन एंड योर पार्टिसिपेशन? तो मैम मेरा तो ये फ्यूचर प्लान है कि मैं इस फील्ड में आगे काम करना चाहता हूँ और कम्युनिटी में जाकर ट्रेनिंग देना चाहता हूँ, लोगों को अवेयर करना चाहता हूँ इस फील्ड में कि ये एक्चुअली में डिजास्टर मैनेजमेंट है क्या. और सच में बहुत बड़ा एक टॉपिक है डिजास्टर मैनेजमेंट, इसमें सारे टॉपिक्स आते हैं मेडिकल के, उसमें आपके फायर के, तो उनको अवेयर करना चाहता हूँ जब भी आने वाले टाइम जब डिजास्टर आए तो वो उसको डील कर सके, क्योंकि एक फर्स्ट रिस्पॉन्डर ही डील करता है. NDRF SDRF तो बाद में आती है, पहले एक विलेज लेवल पे हमें इसको रिस्पॉन्ड करते हैं. तो मैं चाहता हूँ कि इन फ्यूचर इस फील्ड में कोई जॉब्स निकले हमारे लिए भी एज ए वॉलंटियर, या हम उसमें काम कर सके ताकि हम लोगों को अवेयर कर सके और कम्युनिटी में जाके हेल्प कर सके. तो मैम तो आप इसको आप किसी फील्ड में करियर बनाना चाहते हैं या एज अ वॉलंटियर ही करियर किसी और फील्ड में बनाना चाहते हैं बट इसमें वॉलंटियर ही करना चाहते हैं? मैं करियर बनाना चाहता हूँ, मैं अपना जॉब करना चाहता हूँ ताकि मैं इसी फील्ड में काम करूँ, क्योंकि घर वाले भी जब हमसे पूछते हैं तुम करते क्या हो, तो हमारे पास कोई जवाब नहीं होता कि हम एक्चुअली में करते हैं क्या है, तो हम बता सके कि हम एक्चुअली हमारी जॉब क्या है, डेजिग्नेशन क्या है, तो हम बता सकें. तो इसमें भी अगर हमें करियर का मौका मिलता है तो हम बिल्कुल करेंगे आगे काम. तो आप इसमें कीवर्ड है मौका, तो आप कह रहे हैं कि मौका नहीं मिल रहा है आपको, अदरवाइज आप किसी में करना चाहेंगे लाइक एज अ करियर? जी मैम. एंड तरुष ओवर टू यू, आप बताइए आपका क्या फ्यूचर, हाउ डू यू विजन योर फ्यूचर इन दिस फील्ड? तरुष आपका ऑडियो का फिर से इशू हो गया है, आप फिर से म्यूट करके अनम्यूट करिए. एंड मीनवाइल आई वुड वांट टू रिक्वेस्ट फॉर द पार्टिसिपेंट्स टू सेंड देयर क्वेश्चंस, आप अपने क्वेश्चंस लिख के चैट बॉक्स में डाल सकते हैं, हम एट द एंड ऑफ द सेशन हम क्वेश्चन आंसर्स देंगे इन यंगस्टर्स के लिए फ्रॉम द पार्टिसिपेंट्स, तो आप डाल सकते हैं क्वेश्चन अपने चैट बॉक्स में. राइट तरुष, ओवर टू यू तरुष. तरुष योर ऑडियो इज स्टिल, अगर आपको कनेक्टिविटी का कुछ इशू आ रहा है आप अपना वीडियो बंद कर दो तो मे बी ऑडियो चल जाएगा. देखो एक बार एक दो बार अनम्यूट म्यूट करके. राइट अभी देखिए फिर से म्यूट अनम्यूट कीजिए दोबारा से, अभी देखिए आपकी आवाज का इशू आ रहा है ना. यस तरुष यू कैन स्टिल नॉट हियर यू, आप म्यूट अनम्यूट करके देखिए, अभी अनम्यूट करो, अभी बोलिए. वी कैन नॉट हियर यू, नो वी कैन नॉट हियर यू. आप लॉग आउट करके दोबारा से लॉगिंग कीजिए एंड वी कैन यू नो कीप द डिस्कशन गोइंग. आप लॉग आउट करके दोबारा से लॉग इन करो तरुष, अभी देखो. या आई कैन नॉट हियर यू, आप लॉग आउट करके दोबारा से लॉग इन करो, मीन वाइल वील कीप टॉकिंग टू देम. राइट एंड तो आप लोग सॉरी यस, तो वाइल तरुष कम्स बैक टू अस हम बात करेंगे कि रिस्क आप अपने अलावा, बस आपसे थोड़े से एक आधा क्वेश्चन रह गया है, जो आपके अराउंड रिस्क है स्पेशली आप लोग हिमाचल से हो, इस बार पूरी दुनिया ने इंटरनेशनली ये बात
काफी ज्यादा रिकॉग्नाइज की गई कि हिमालयाज पे क्लाइमेट चेंज का जो इम्पैक्ट है बहुत ज्यादा दिख रहा है। इस बार हमने देखा कि कैसे शिमला में, कैसे मंडी में कितनी बाढ़ आई और वो रुक ही नहीं रही थी, बार बार फ्लैश फ्लडिंग हो रही थी, उससे लैंडस्लाइड हो रहा था। तो आप कैसे व्यू करते हो एज इनहैबिटेंट्स ऑफ माउंटेनस एंड हिल लैंडस्केप्स की क्या रिस्क हैं आपके अराउंड, स्पेशली क्लाइमेट चेंज और डिजास्टर्स को लेके? अंशुल आप बताइए, कैसे व्यू करते हो आप इस पूरे सिनेरियो को एज अ यंग पर्सन? आप अपने व्यूज बताइए एंड ऑल्सो आपके ऑब्वियसली आप बात करते होंगे अपने पियर्स में कि तो यंग इंडिया क्या सोच रहा है, स्पेशली इन हिमाचल एंड आपके रीजन में, व्हाट इज इट दैट यंग पीपल आर व्यूइंग दिस एज? मैम मैं बात करूं क्लाइमेट चेंज की, मैम सच में क्लाइमेट चेंज की बात करूं तो मैं आपको व्यू दिखा सकता हूं मैम सामने। तो मैम सामने ये पहाड़ देख रहे हो तो ये एक टाइम पे इस टाइम बिल्कुल बर्फ से ढके होते हैं, नीचे तक बर्फ पड़ी होती है, इतना मतलब इफेक्ट पड़ा है यहाँ पे क्लाइमेट चेंज का, ग्लोबल वार्मिंग का। क्योंकि अभी मैं इस साल की बात करूं तो यहाँ पे इतनी अभी मनाली में इतनी गाड़ियां आई टूरिस्टों की कम से कम 50,000 के ऊपर, तो इतनी मतलब हीट ग्लोबल वार्मिंग बढ़ गई, बर्फ ही नहीं पड़ रही यहाँ पे। तो कहीं ना कहीं ये जो दिक्कत है लोकल्स के लिए दिक्कत है मैम, हमारे लिए दिक्कत है, इतना पोल्यूशन यहाँ पे है और जितना यहाँ पे मैम कुदरत से छेड़खानी कर रहे हैं, यहाँ पे टनल्स बन रही हैं, साथ में जितनी यहाँ पे डेवलपमेंट हो रही है, कहीं ना कहीं डेवलपमेंट अच्छी है बट कहीं ना कहीं क्लाइमेट के लिए मैम बहुत खराब है मैम। आप इतना यहाँ पे अभी तक यहाँ पे स्नो नहीं गिरी है एक बार भी, ना यहाँ पे बारिश हो रही है, तो मैम बहुत फर्क पड़ गया है जब से यहाँ पे टनल खुली है, अटल टनल। तो जितना भी टूरिस्ट मैम जाता है तो जितनी गाड़ियाँ आ रही हैं उसकी वजह से मैम बहुत दिक्कत आ रही है बर्फ, क्योंकि जो पहले जो बर्फ पड़ती थी तो पूरा नीचे तक ये ढका होता था बर्फ से, बट अब जो है सीनरी बिल्कुल अलग है मैम। तो मैं बात करूं मैम जितने यहाँ पे होटल्स बन रहे हैं या डेवलपमेंट्स या टनल्स बन रही हैं तो उससे भी मैम दिक्कत आ रही है कहीं कहीं डेवलपमेंट की वजह से। अभी जो रिसेंटली बात करूं कोटला की नूरपुर में, तो जहाँ पे जो लैंडस्लाइड हुआ था मैम उसका मेन रीजन मुझे लगा मैम डिफोरेस्टेशन, मैम वहां पे कटिंग होगी पेड़ों की ठीक ठाक, और मैम जिससे क्या हो कि बाद में जो सारी मिट्टी थी वो नीचे आ गई, ऊपर गांव की तरफ आ गई क्योंकि वहां पे काम चला था उसका। राइट राइट, सो आई कैन सी हाउ यू आर व्यूइंग कि क्या हो रहा है आपके, तो हाउ डू यू फील अबाउट इट एज अ यंग पर्सन? जैसे मैं आपको अपना एक छोटा सा बताती हूँ सो दैट यू कैन रिलेट। फॉर एग्जाम्पल इफ आई लुक एट क्लाइमेट चेंज, तो मेरे जो एज अ पर्सन एज अ यंग पर्सन 10 साल पहले प्लान्स थे, I seem to be changing them and I sometimes do feel, मुझे डर भी लगता है कि क्या होगा जब मैंने लैंडस्लाइड्स देखी वहां पे, ये सब होता हुआ देखा। तो हाउ डू यू फील अबाउट इट, क्या आपको एंजाइटी होती है, क्या आपको डर लगता है, या आप मतलब क्या आपके पॉजिटिव या नेगेटिव या आपको कुछ भी फील नहीं होता है? हाउ डू यू सी इट, आप अपने फ्यूचर के बारे में, अपने हाल के बारे में, प्रेजेंट के बारे में कैसे व्यू कर रहे हो इन सारी डेवलपमेंट्स को? हाउ डू यू फील अबाउट इट? मैं अगर फ्यूचर की बात करूं मैम, इससे का डर है मैम जो आप अभी देख रहे हो सामने, क्योंकि पहले की बात थी यहाँ पे पूरा बर्फ ढकी होती थी, इतना अच्छा मतलब पूरा बर्फ पड़ी होती थी, बट धीरे धीरे क्या हो रहा है क्लाइमेट चेंज की वजह से इतना फर्क पड़ गया मैम कि यहाँ पे बर्फ बार प्रॉपर बारिश न होना, और मैम कहने की डर है मैम आने वाले टाइम में शायद कमी हो जाएगी मैम यहाँ पे प्रॉपर, क्योंकि अगर बर्फ गिरती है मैम हमारी जो नदियां बनती है ना मोस्टली जो ग्लेशियर बनते हैं वो बर्फ से बनते हैं, हिमालय से बनते हैं, जितने भी हमारे यहाँ से नदियां जा रही हैं प्लेन्स की तरफ सिविलाइजेशन की तरफ वो यहीं से मैम, यही हमारी सोर्स जितना भी हमारा पानी का पीने का सोर्स यहीं से निकलता है। बट आने वाले टाइम में जब अगर मैं अगर 5-10 साल बाद की बात करूं, अगर हमने इस पे ध्यान नहीं दिया मैम बिल्कुल भी ना, सच में मैम हम बहुत फंसने वाले और ना हमें पानी की कमी हो जाएगी, नीचे तक पानी नहीं पहुंचेगा। क्योंकि मैम जो यहाँ की रिवर को देख रहा हूँ ना, जो पहले रिवर जो पानी था वो फ्लो भी अच्छा था पानी का, और जब से फ्लैश फ्लड आए हैं तो जब से मैं देख रहा हूँ तो बिल्कुल पानी जो धीरे धीरे कम हो रहा पानी, और आने वाले टाइम में शायद मुझे लगता है 10 साल या 15 साल बाद ये नदी भी मतलब जो ब्यास नदी है हमारे यहाँ बहती है मतलब पहुंचेगी नहीं, जो पहले नदी पहुंची थी पंजाब तक, जब से डैम बने तो बहुत चीजें फर्क पड़ गया मैम, और मुझे सच में डर लगता है कि इस चीज को लेके, क्योंकि मैम हमें इस चीज के ऊपर काम करना चाहिए बीइंग अ यूथ मैम, क्योंकि हमें ये सब कुछ देखना पड़ेगा, हमें कोई ना कोई कदम लेना पड़ेगा इसके लिए मैम, क्योंकि आने वाला टाइम बहुत खराब है मैम हमारे लिए। जो पेड़ कट रहे हैं मैम मोस्टली जो रीजन है मैम फ्लैश फ्लड का मैम, मेरा तो मानना है मैम वो ये कि पेड़ों को काटना, इसकी वजह से मैम इतने फ्लड वगैरह और क्लाइमेट पे चेंज पड़ रहा है मैम। तो मैम मुझे ये डर है कि हम इस पे कदम लेना चाहिए, अगर नहीं किया तो मैम
5-10 साल बाद मैम बहुत बुरा असर पड़ेगा मैम हमारे एनवायरमेंट के ऊपर। थैंक यू सो मच अंशुल, आपने एक तो अपना भी बता दिया और साथ में आपने एक सॉर्ट ऑफ पेंट भी कर दिया अपने रीजन की पिक्चर की वहां पे क्या हो रहा है, राइट। सो आई थिंक शाहीन सर का एक क्वेश्चन है, देन वी विल मूव ऑन टू तरुष, उसका लास्ट वाला क्वेश्चन है, करंट वाला। शाहीन सर, मेरा अंशुल से ये सवाल था कि जो आप सोच रहे हैं है ना, जो बहुत ही क्रिटिकल है, सही सोच रहे हैं। मेरा सवाल है, क्या आपके जो गांव के लोग हैं, जो आपके साथी हैं, फिर सिमिलर सोच उनका भी है या सिर्फ आपका अपना सोच है, या कितने लोग हैं जो आप तरह सोचते हैं और वो लोग क्या रिएक्ट कर रहे हैं ऐसे, क्या क्या ऐसे आप लोग कुछ कर रहे हैं और जूत मिल करके? सर एक्चुअली सर बहुत कम जो मेरे साथ जुड़े मेरी टीम में, बहुत कम से कम बहुत गिने चुने बंदे जो ऐसा सोचते हैं। कई तो लोग उसका मजाक में लेते हैं कि क्या हो गया, कुछ नहीं हो गया। इजी हम सर, हम पहले डिस्कस करते थे, जब आज से 3 साल पहले डिस्कस करते थे, देखो क्या चल रहा है, उस टाइम मजाक में हंसते थे कि क्या चल रहा है, कुछ नहीं है ऐसा। बट अब सच में जब हमें देखने को मिल रहा है तो डर लगता है कई बार कि अब जो टाइम है, क्योंकि जो हम एक्चुअली में जो नेचर में फर्क पड़ रहा है जब से यहाँ पे डेवलपमेंट हो रही है, तो लोग अभी भी यहाँ से कई में मजाक में लेते हैं इस चीज को कि नहीं कुछ नहीं होता, जो चल रहा है चलने दो। बट सर में सर ये बहुत इम्पैक्ट पड़ेगा बाद में, बहुत ही डेंजरस है हमारे लिए उस टाइम बाद। तो हमें सबको इस चीज के बारे में अवेयरनेस होनी चाहिए, इस चीज के बारे में सबको। जी जी प्लीज कंटिन्यू कंटिन्यू, आप बताते रहिए। तो सबको अवेयर करना चाहिए इसके बारे में, इवन बच्चों को, बड़ों को, बूढ़ों को, सबको अवेयर करना चाहिए इस चीज के बारे में कि बहुत बड़ा खतरा है हमारे लिए क्लाइमेट चेंज। इसी से सब कुछ, जितने भी डिजास्टर यहीं से, जितने भी फ्लैश फ्लड हो गए, आपके एवलांच हो गए, जितने भी डिजास्टर जितने भी आ रहे हैं अर्थक्वेक, सब यहीं से निकल रहे हैं। अगर हम इस पे पकड़ बनाते हैं क्लाइमेट चेंज पे, तो सब सही हो जाएगा। ठीक है, थैंक यू सो मच अंशुल, एंड थैंक यू फॉर योर व्यूज। एक आपने बाकी माइंड्स भी क्या सोच रहे हैं वो भी बताया, एंड ओवर टू तरुष। तरुष आप एक बताइए, बहुत ही अभी क्योंकि हमारे पास टाइम भी कम है, आप जल्दी से अपना व्यूज बताइए। मिंटो सर का कुछ, हाँ जी मिंटो सर का रेज है, राइट। मिंटो सर आपका क्वेश्चन, यस मिंटो सर वांट्स टू आस्क समथिंग, ही वांट्स टू आस्क समथिंग। मिंटो सर, इट्स अ वेरी, आई थिंक इट वाज वेरी एनकरेजिंग टू लिसन ऑल द चैंपियन, फैबुलस जॉब। मेरा एक छोटा सा सवाल है कि मैं ये जानना चाहता हूँ कि इनकी सजेशन, जो सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन है, सेव द चिल्ड्रेन या क्राइ जैसी जैसी संस्था है, या एनआईडीएम एज ए सरकारी संस्था, किस तरह की प्रोग्राम हम कर सकते हैं यूथ के लिए, ताकि आज हम 3 लोगों की बातें सुन रहे हैं, हम कल 300 की सुनेंगे, 3,000 की सुनेंगे, 3 लाख की सुनेंगे। क्या उनकी सुझाव है हमारे लिए कि किस तरह की कम्युनिटी लेवल पे या लोकल लेवल पे हम प्रोग्राम डिजाइन करें, ताकि इस तरह का और चैंपियन आगे आए और उनको एक फैसिलिटेशन मिले, एक प्लेटफॉर्म मिले, वो मैं थोड़ा सा सुनना चाहता हूँ। थैंक यू। राइट, यस जी। तो सर ये एक मेरा यही था कि हमारा लास्ट, इसके बाद हम अपने लास्ट लेग पे जा रहे हैं, और ये लास्ट के लिए हम एक क्या रख सकते हैं, बिकॉज दैट इज व्हाट इज आवर लास्ट पोर्शन अबाउट। सो इफ वी कैन हियर अ फ्यू थिंग्स फ्रॉम देम, एंड देन एट द एंड वी कैन हैव दिस प्लेटफॉर्म ओपन फॉर सजेशंस फ्रॉम देम। थैंक यू, थैंक यू। राइट, सो तरुष आप अपना कंप्लीट कीजिए, एंड जल्दी से अब आप कर दीजिए, बिकॉज वी हैव टू फिनिश ऑल्सो ना, 4 बज रहे हैं। तो आप बताइए, आपका 2 questions हैं कि एक, हाउ डू यू फील अबाउट कि क्या रिस्क है आपके अराउंड। अब अंशुल ने रिस्क बता दिए, पहले भी हमने संतोष सर ने भी रिस्क के बारे में बात किया, तो हमें पता लग गया कि रिस्क तो ये है। हाउ डू यू फील अबाउट इट एज अ यंग पर्सन, आप और आपके आसपास जो लोग हैं यंग पीपल, हाउ डू यू फील अबाउट दैट, आप ये बताइए। एनी रिस्क जो आप देख रहे हो। ओके ओके ओके, तो मैम सबसे पहले मैं क्लाइमेट चेंज, सॉरी आई एम इंटरप्टिंग यू, यस क्लाइमेट चेंज मेजरली, बिकॉज सबसे ज्यादा इस पूरे प्लेटफॉर्म पे अभी जो भी हैं, सबसे ज्यादा इम्पैक्ट जो यंगर लोग हैं, जितना छोटा इंसान होगा एज में उसकी उतनी ही लाइफ बची है, उतना ही ज्यादा क्लाइमेट चेंज के इम्पैक्ट के साथ उनको रहना है। सो डेफिनेटली वी वॉन्ट टू हियर अबाउट हाउ यू फील अबाउट क्लाइमेट चेंज एंड योर फ्यूचर इन दैट सिनेरियो। ओके मैम, क्लाइमेट अगर बात की जाए क्लाइमेट चेंज की, तो जिस तरह से हमें लॉस ऑफ लाइफ होती है उसी क्लाइमेट चेंज में, उसी प्रकार हमें हिमाचल की अगर बात की जाए, तो यहाँ इकोनॉमिक लॉस बहुत ज्यादा है क्लाइमेट चेंज की वजह से।
फॉर एग्जाम्पल अगर अभी की बात की जाए मैम, तो जिस तरह अभी हम देख रहे हैं कि इस टाइम एक बर्फबारी का सीजन है, स्नोफॉल का टाइम है यहाँ पे, और मैम शिमला में भी हायर रीजन पे सिसु वैली पे अभी बर्फ है, और धर्मशाला में जबकि हर साल बर्फ पड़ती है अभी तक कोई बर्फ नहीं पड़ी, जिससे टूरिज्म को बहुत ज्यादा इफेक्ट पड़ा है। और मैम अगर यहाँ से हम थोड़ा सा ऊपर जाए, एक त्रिउंड एक पॉइंट है धर्मशाला से ऊपर, जिसके ऊपर मैम छोटे छोटे ग्लेशियर्स हैं, पानी के बर्फ के ग्लेशियर्स हैं, जो कि अभी पिघल रहे हैं और बर्फ वहां तक भी नहीं पहुंच पा रही है। तो मैम इस वजह से आने वाले टाइम में यहाँ पे पानी की, धर्मशाला रीजन में ही एक पानी की बहुत बड़ी दिक्कत मुझे लगता है कि हमें फेस करनी पड़ सकती है। इसके अलावा मैम दूसरी चीज जो मैं कहना चाहूंगा कि लैंड सब्सिस्टेंस वाला जो एक केस जो मैंने आपको पहले भी बताया था कि जो यहाँ पे खन्यारा रीजन में हुआ था, वो भी यहाँ पे क्लाइमेट चेंज की वजह से बढ़ रहा है। इसके अलावा तीसरी चीज जो मैं मैम इसमें बताना चाहूंगा कि जो हम देख रहे हैं आजकल हिमाचल के जो कुछ डिस्ट्रिक्ट्स में 4 लेन का काम चला है मैम, जो कि ऑफकोर्स ह्यूमन इंड्यूज है, ह्यूमन इंड्यूस्ड एक्टिविटी है, लेकिन मैम उसकी उसमें जब हम ट्री कटिंग कर रहे हैं, जब हम पेड़ों को काट रहे हैं, तो वो कहीं ना कहीं क्लाइमेट चेंज को इसमें भागीदार होने में ज्यादा बढ़ावा दे रहा है। और जो कोटला वाला इंसिडेंट था वो भी कहीं ना कहीं 4 लेन की वजह से और ट्री कटिंग की वजह से और इस पूरे प्रोसेस की वजह से हुआ है, और इन सब चीजों की वजह से, चाहे वो ह्यूमन इंड्यूस्ड रीजंस हैं, इनकी वजह से कहीं ना कहीं क्लाइमेट चेंज को एक बहुत ज्यादा बढ़ावा मिल रहा है मैम। मैं तो इमेजिन भी नहीं कर सकता मैम कि एक ऐसे प्लेस को बिना पानी के, मतलब बिल्कुल भी इमेजिन करने से ही डर लगता है मैम, तो रियलिटी में तो बहुत ज्यादा एक खौफनाक बात है मैम। तो अंजुम की तरफ जा रहे हैं, आप जल्दी से बताइए कि आपको क्या लगता है ये सब देख के कि इतना डिजास्टर हो रहा है, ये सब जो आप ऑब्वियसली आप इंस्टाग्राम पे सोशल मीडिया पे देखते हो कि बाकी कंट्रीज में भी क्या हो रहा है, आपके हिमाचल में ऐसा हो रहा है, उत्तराखंड में हो रहा है, तो आपको कैसी फीलिंग आती है? बिकॉज आप चाइल्ड, एक वही है ना, आपका तो एज ही बहुत क्रूशियल है, यू आर अ चाइल्ड एज वेल एंड आप यूथ में भी हैं, तो हाउ डू यू फील, एंड आपके स्कूल में या कॉलेज में बच्चे बाकी क्या आप बातें करते हैं इस चीज के बारे में कि क्या हो रहा है, डर लग रहा है या कुछ इस तरीके से? मैम सच में बताऊं तो एक टाइम था ना जब हमारे ये सारे टॉपिक ग्लोबल वार्मिंग, ओजोन डिप्लीशन, मतलब डिफॉरेस्टेशन हो गया, सस्टेनेबल डेवलपमेंट, वो इतने छोटे छोटे से टॉपिक थे कि बस 10th में पढ़ने और पास होना है, मतलब हमारे लिए सिर्फ बुक का वो था कि बस इसे पढ़ना है और पास होना है। बट जैसे जैसे अब धीरे धीरे अलग अलग फील्ड में नॉलेज मिल रही है थोड़ी थोड़ी, तो पता लगने लगा है कि छोटे छोटे टॉपिक्स की कितनी डेप्थ है। नहीं तो मैं तो सोचती होती थी कि अगर ओजोन लेयर साउथ पोल में डिप्लीट हो रही है तो उसमें इंडिया का क्या लेना देना, हमें क्या ही फर्क पड़ जाएगा। बट अब जैसे पता लग रहा है कि उस डिप्लीशन से, ग्लेशियर से फ्लडिंग कितनी ज्यादा हैवी हो सकती है, तो सच में लगता है। और जैसे अभी बोलते हैं, आपने बोला कि एंजाइटी होती है कि नहीं होती है, तो ऑब्वियसली हम रीजन में ऐसे रहते हैं, जैसे मैं, मेरी फैमिली माउंटेन्स में रहते हैं, हम लोग धर्मशाला में रहते हैं, धर्मशाला और जो कांगड़ा का रीजन है ये अर्थक्वेक प्रोन रीजन है, तो ऑब्वियसली है कि डर तो लगता ही है। और अगर हम वासुदेव कुटुंबक, मतलब पूरी अर्थ को एक फैमिली की तरह देखें, तो फिर तो एंजाइटी लेवल पता ही नहीं कहाँ जाएगा। तो उस तरीके से आप लोग आपस में डिस्कस करते हैं विद फ्रेंड्स, कॉलेज में ये चीजें डिस्कस करते हैं आप? यस मैम, मैम क्योंकि स्टार्टिंग से मैं सच बोल रही हूँ, मेरा जो पेयर ग्रुप रहा है या फिर जो फ्रेंड सर्कल रहा है वो काफी ज्यादा इनोवेटिव रहा है, और मैं मतलब अच्छे फ्रेंड सर्कल में रही हूँ, तो हम छोटी छोटी चीजों को डिस्कस जरूर करते हैं, और हम सच में ये डिस्कस करते हैं कि इसका क्या रीजन रहा। जैसे अभी कोटला फ्लड्स की बात हुई, तो हमारे जो एरिया है वहां पर ना 4 लेन का रोड का काम चल रहा है, तो उस वजह से जो बारिश में इतना ज्यादा दिक्कत रहा है, कहीं पे लैंडस्लाइड्स रही हैं उस वजह से, कहीं पे फ्लड्स रहे हैं उस वजह से। और सच में लगता है अब जैसे सस्टेनेबल डेवलपमेंट पहले एक टॉपिक लगता था, अब सच में लगता है कि सस्टेनेबिलिटी ऑफ डेवलपमेंट कितनी ज्यादा जरूरी है, नहीं तो आगे बहुत ज्यादा दिक्कत हो जाएगी। सस्टेनेबिलिटी मतलब आगे कैसे जीना है, जैसे अब पेट्रोल का ही अभी थोड़े टाइम पहले ही 2 दिन के लिए पेट्रोल नहीं था, तो लगभग जो रोड थे उससे क्या हालत थी, पेट्रोल पंप जितने भी सर्विस स्टेशन थे उन पे किस तरीके से जाम था, ट्रैफिक था, तो क्या हम वो सिचुएशन सोच सकते हैं जब पेट्रोल होगा ही नहीं, क्योंकि हम जानते हैं वो नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज है, उन्हें बनने में पता नहीं कितने साल लग जाएंगे। तो सच में डेवलपमेंट की सस्टेनेबिलिटी अब समझ आ रही है कि बहुत ज्यादा जरूरी है।
राइट सो यस दैट्स ट्रू. तो मतलब कि आप सब लोग रिस्क को अब पर्सनलाइज कर रहे हो और अपने पर्सनल लेवल पे देख रहे हो. राइट तो मूविंग ऑन टू द लास्ट लेग ऑफ आवर सेशन, जैसे मिंटू सर ने भी बोला, आपने हमें बताया कि आप कैसे जुड़े, कैसे आप तीनों की बातों में ये आया कि चाहे करियर हो इसमें हम मौका मिलेगा तो हम करियर बनाएंगे, डेफिनेटली इंटरेस्टेड हैं, लेकिन नहीं भी मिलेगा तो भी वॉलंटियरिंग की हद पे तो आप सब लोग इंटरेस्टेड लग रहे हैं. राइट एंड कैसे हम आपको सपोर्ट किस तरीके की चाहिए रहेगी इस पूरे में. एक तो आप गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन के लेवल पे बताइए कि गवर्नमेंट से या लोकल एडमिनिस्ट्रेशन से या किसी भी इस तरीके के सरकारी इदारे से किस तरीके की आपको सपोर्ट आप एक्सपेक्ट करते हैं, क्या सजेशन है आपके हमारे लिए. और जैसे कि मिंटू सर ने बताया कि सेव द चिल्ड्रन, बाल रक्षा भारत या क्राई के लेवल पे जो कि एनजीओ है, सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशंस हैं, उनके लिए क्या सजेशन है, वो आप लोगों को कैसे सपोर्ट कर सकते हैं. तो आप ये बहुत ही एक इम्पॉर्टेंट है, आप अपने चैलेंजेस को मध्य, क्योंकि आपने काफी चैलेंजेस बताए हैं, तो अपने चैलेंजेस को मद्देनजर रखते हुए आप बताइए कि क्या सजेशन है आपके लिए, आपके गवर्नमेंट एजेंसीज के लिए एंड नॉन गवर्नमेंट एजेंसीज के लिए. सो कैन वी स्टार्ट विद तरुष. यस राइट यस मैम. तो मैम मुझे ऐसा लगता है कि हम इस फील्ड में यूथ की बहुत ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट ले सकते हैं. चाहे हम कोई ट्रेनिंग करवा रहे हैं, कैपेसिटी बिल्डिंग हो कि कोई भी ट्रेनिंग करवा रहे हैं, हमें मैक्सिमम टू मैक्सिमम यूथ और यूथ के साथ कुछ एक्सपीरियंस जो कि इस फील्ड में ऑलरेडी काम कर रहे हैं वो मिल के काम करें, ताकि उनकी बहुत ज़्यादा लर्निंग हो. ऑफकोर्स NIDM और किराए और बाल रक्षा भारत के साथ, तीनों के साथ मैंने ट्रेनिंग लगाई और मुझे मुझे पर्सनली बहुत ज़्यादा लर्निंग हुई है मेरे लिए. तो मैं चाहता हूँ कि कहीं ना कहीं सभी ऑर्गेनाइजेशंस को यूथ को और भी चीजों में इन्वॉल्व करना चाहिए. फॉर एग्जाम्पल, जैसे कि हम सभी को पता है कि कोई भी डिजास्टर आने के लिए, जैसे कि हमारे SDMPs होते हैं, DDMPs होते हैं, डिजास्टर मैनेजमेंट प्लान होते हैं, हर डिपार्टमेंट वाइज भी डिजास्टर मैनेजमेंट प्लान होने चाहिए. और यूथ को, जैसे हम जैसे यूथ हैं या जो इस पे काम करना चाहते हैं, हम लोगों को या और जो फ्रेशर्स हैं उनको इस फील्ड में लाने के लिए उन्हें छोटे छोटे टास्क दिए जाएं जो कि रिलेटेड हो डिजास्टर मैनेजमेंट से. फॉर एग्जाम्पल, हम यूथ को कह सकते हैं कि वो किसी एक पर्टिकुलर एरिया का या अपने ही कॉलेज का, अपने ही कॉलेज के किसी एक डिपार्टमेंट का जहां पे वो पढ़ रहे हैं वहीं का HRVC करो, ताकि वो इसको रिलेट कर पाए, समझ पाएं और अपने साथ इसको बहुत ज्यादा रिलेट कर पाएं. और जैसे डिपार्टमेंट्स के भी हमें मान लो HRVCs करने हैं, तो उसके सब HRVCs या सब इवैक्यूएशन प्लान्स जो हमें स्कूल लेवल पे बनाने हैं या हॉस्पिटल के या किसी भी बिल्डिंग का बनाना है, तो हम यूथ की उसमें इन्वॉल्वमेंट लें, ताकि वो इन प्लान्स को बनाने में, प्रिपेयर्डनेस के इस उस साइकिल में एक अच्छी इन्वॉल्वमेंट अपनी दे पाए मैम. तो इस तरह से मुझे ऐसा लगता है कि हम यूथ को ज्यादा ज्यादा इन्वॉल्व कर पाए और यूथ के साथ और भी जो इस फील्ड में एक्सपीरियंस लोग हैं जो ऑलरेडी कई साल से डिजास्टर मैनेजमेंट में काम कर रहे हैं, वो सब मिलके इस तरह के छोटे छोटे टास्क यूथ को देकर और इन सब को देकर दिए जाए, ताकि हम कुछ अच्छा इम्पैक्टफुल भी कर पाए मैम. तो एक आपकी बात समझ आई कि एक विद गाइडेंस ऑफ एडल्ट्स, मतलब यूथ भी एडल्ट ही हो गए, मतलब विद गाइडेंस ऑफ सीनियर्स एंड एक्सपीरियंस पर्सन एंड ऑल्सो एजुकेशन के लिए आप यू नो क्या फील्ड बेस्ड उनको एजुकेशन एजुकेशन दी जाए. दिस इज व्हाट यू आर सेइंग, सुपरविजन के साथ ये सब किया जाए. और मैम इसके अलावा मैम एक और पॉइंट मैं ऐड करना चाहूंगा, जैसे मैम कुछ एरियाज हैं, जैसे अगर मैं अपनी बात करूं कि मुझे मास्टर्स करनी है डिजास्टर मैनेजमेंट में, तो मुझे मैम धर्मशाला से या तो PU जाना पड़ेगा या तो मुझे HPU जाना पड़ेगा, और मेरे लिए फाइनेंशियली वहां पे रहना 2 साल के लिए अफोर्ड करना थोड़ा सा मुश्किल है. तो कुछ ऐसी ट्रेनिंग्स और ऐसी चीजें उन क्षेत्रों की रिसर्च की जाए कि जहां पे, जैसे धर्मशाला की बात करूं तो यहां पे डिजास्टर मैनेजमेंट पे हम पढ़ाई नहीं कर सकते, या फिर अगर हम डिस्टेंस लर्निंग भी करना चाहें तो इग्नू में भी डिजास्टर मैनेजमेंट की मास्टर कोर्स अवेलेबल नहीं है. तो कुछ इस तरह का भी इनिशिएट लिया जाए कि जो लोग इस पे काम करना चाहते हैं या फिर जो लोग जो यूथ अवेयर नहीं है उन लोगों को भी इसके बारे में पता लगे मैम. ठीक है, तो मतलब कि प्रोफेशनल डिग्री या डिप्लोमा इन डिजास्टर मैनेजमेंट दैट कैन हेल्प यू कार्व करियर इन दिस. तो आप उस टाइप की कोर्स
भी चाहते हैं एंड कुछ ट्रेनिंग्स भी, सर्टिफिकेट, डिप्लोमा एंड डिग्री, तीनों की अवेलेबिलिटी आप चाहते हैं कि आपके एरिया में हो, आपको इस फील्ड में करियर भी लेकर चले और इस फील्ड में और अच्छे से काम कर पाए मैम, बिकॉज यू आर इंटरेस्टेड इन अ करियर इन दिस, तो आपको एक करियर के लिए एजुकेशन अपॉर्चुनिटी अपने आसपास के एरिया में चाहिए. यस मैम. राइट, सो दैट सॉल्व्स अ लॉट ऑफ योर चैलेंजेस जो आपने पहले बताए थे कि अपॉर्चुनिटी की डर्थ है, फाइनेंशियली जो आपको इश्यूज आते हैं, सो दिस कैन सॉल्व अ लॉट ऑफ दीज थिंग्स. राइट. यस मैम. और इसके अलावा मैम कुछ पंचायत लेवल पे भी कम्युनिटी ट्रेनिंग्स दी जाए, डायरेक्ट पंचायत लेवल पे, जैसे हम जैसे अभी मैं जो ट्रेनिंग देखता हूँ मैम, कुछ स्कीम्स होती हैं जो डायरेक्ट कम्युनिटी पे काम करती हैं, बट पंचायत लेवल पे छोटे छोटे मैम हम एक कमेटी बनाए, पंचायत लेवल की कमेटी हो जो जो शफल भी करते रहे मैम टाइम टू टाइम, और काम भी करे मैम मॉक ड्रिल्स या इस तरह की एक्टिविटीज जो हम पंचायत लेवल पे, यस मैम, यूथ की, और मैम उसमें कुछ एक्सपीरियंस भी हों वहाँ के इन्वॉल्व हों मैम, जो सुपरविजन और गाइडेंस के लिए वहाँ पे अवेलेबल हों, और क्योंकि मैम यूथ के पास ज्यादा एनर्जी है, वो ज्यादा इस पे काम कर पाएंगे, मॉक ड्रिल्स और इस तरह की ज्यादा परफॉर्मेंसेस कर पाएंगे, तो टाइम को भी हम लोग को ध्यान में रखना है. आई कैन सी लॉट ऑफ क्वेश्चंस इन द चैट बॉक्स आल्सो. यस सर. आफ्टर दैट वी हैड मूवी वन टू अंकल अंशुल, ये सारे सजेशन तो तरुष ने हमें दे दिए, इसके अलावा आपके पास जो आपने काफी चैलेंजेस बताए उसको डील करने के लिए कुछ सजेशन हमारे लिए, अदर देन दीज, ये एजुकेशनल अपॉर्चुनिटीज के लिए एंड कोलैबोरेशन एंड टास्क ओरिएंटेड जो इन्होंने बताया, उसके अलावा आपके पास क्या सजेशन है? मैम मेरा तो मानना है मैम, जैसे टीचर्स की जो जितने भी हमारे टीचर्स है ना, उनकी ट्रेनिंग हो, उनको बताया जाए कि आप जैसे 5 डे की 10 डे की ट्रेनिंग हो, उसमें उनको क्लाइमेट चेंज के बारे में हर चीज के बारे में बताया जाए, और बाद में वही ट्रेनिंग जो उनको वहां बता रहे हैं, वही क्योंकि टीचर ही हमें सब कुछ बताता है, हमारा सब कुछ पूरा हर चीज के बारे में, वही वो रूम सिखा रहे हैं कैपेसिटी बिल्डिंग, वही पूरे स्कूल में उन सबको बताए, इस तरह भी काफी हम क्लाइमेट चेंज को रोक सकते हैं मैम. और साथ में एक और चीज मैम, मैं मोस्टली देखता हूँ जब भी हम हॉस्पिटल में देखते हैं, स्कूल में देखते हैं, कॉलेज में देखते हैं, वहां लगे थे फायर एक्सटिंग्विशर, वो हमें चलाने आते नहीं है, बल्कि अगर ऐसा इनके डिजास्टर हो जाए तो हमारे पास वो प्रॉपर ट्रेनिंग नहीं है किस तरह हमने फायर एक्सटिंग्विशर चलाने हैं, किस तरह आग को रोकना है, या केमिकल बायोलॉजी का जो आजकल का डिजास्टर जो आने वाले किस न्यूक्लियर पावर से मतलब लड़ाई लड़ेंगे, उसमें हम कैसे हमें कैसे बचना है, तो उस तरह की ट्रेनिंग भी होनी चाहिए मैम इन फ्यूचर में, हम सबको ये ट्रेनिंग होनी चाहिए. ठीक है. और उसके लिए जो आप बोल रहे थे कि आपको जो पर्सनली इश्यूज आते हैं फाइनेंशियल, उसके लिए क्या सजेशन है? बिकॉज दैट्स अ वेरी वेरी रियल थिंग, और वो हर यंग पर्सन को इश्यूज आएंगे फाइनेंशियल के, फाइनेंशियल चैलेंजेस, उसके लिए क्या सजेशन है क्विकली आप दे दीजिए, क्योंकि दैट्स अ वेरी रियल चैलेंज दैट एवरी वन ऑफ यू हैव स्पोकन अबाउट. फाइनेंशियली चैलेंज तो मैम बहुत आते हैं, वैसे तरुष ने सारे टॉपिक कवर कर दिए, वैसे हमारे लिए कुछ ऐसी उसमें जॉब्स होनी चाहिए इसमें, जैसे हम ऐसे एनडीआरएफ या एसडीआरएफ की तरह से रिस्पांस टीम में काम कर सके, जिसमें हम हमारी भी थोड़ी अर्निंग हो जाए, ताकि हम सोसाइटी में काम भी करें, कम्युनिटी के साथ काम करें, थोड़ी अर्निंग भी कर लें. जी जी राइट. ठीक है. एंड अंजुम आपने बहुत सारे चैलेंजेस बताए थे, एक तो सेफ्टी का, एक की कभी समझ में नहीं आता है कि क्या करें, उसका तरुष ने काफी अच्छे सजेशंस दे दिए हैं कि कोलैबोरेशन विद एडल्ट्स, तो आप बताइए जो आपने स्पेसिफिक बताए थे सेफ्टी और फाइनेंशियल चैलेंजेस एंड एक आपका वो था सोसाइटल चैलेंजेस फॉर गर्ल्स, तो ये दो तीन चैलेंजेस के लिए आपके क्या सजेशन है कि गवर्नमेंट या नॉन गवर्नमेंट एजेंसीज क्या कर सकती हैं? मैम सबसे ज्यादा तो मैं यही बिलीव करती हूँ कि जो डिजास्टर मैनेजमेंट है ना, उसे एक वाइडर सब्जेक्ट करिकुलम में इंड्यूस किया जाए सच में, क्योंकि मैंने भी डिजास्टर पढ़ा है, वैसे सबने थोड़ा थोड़ा डिजास्टर पहले से पढ़ा होगा, बट कितना सीरियस टॉपिक है, कितना डीप टॉपिक है, ये तब तक नहीं पता लगेगा जब तक इसका एक अलग से एक मतलब वाइडर सब्जेक्ट की तरह इसे नहीं देखा जाएगा. मैम उसके अलावा जैसे अभी आपने बोला कि फैमिली वगैरह, तो उसका सबसे इजी जो तरीका मुझे लगता है वो अवेयरनेस ही है, जब पता लगेगा कि डिजास्टर मैनेजमेंट में एक फील्ड है तो वो लोग भी सिक्योर फील करेंगे, फैमिली भी, सोसाइटी भी, कभी कभी तो खुद को नहीं पता लगता है कि कोई पूछ ले कि क्या कर रहे हो, कहाँ जा रहे हो, तो किस तरीके से जवाब देना है, तो वही बात है कि जैसे डिजास्टर मैनेजमेंट को समझाना इतना मुश्किल नहीं होना चाहिए, वो लोग अवेयर हों, थोड़े बहुत अवेयर हों कि डिजास्टर मैनेजमेंट एक फील्ड है जिसमें काम किया जाता है और जिसमें
इरिस्पेक्टिव ऑफ जेंडर हर बंदा काम कर सकता है. और इसके अलावा मैं सच बोलती हूँ तो मैंने जैसे जो पहली ड्रिल है वो भी आकर जब मैं फील्ड में जुड़ी हूँ तब की है. तो हम मैं सच में चाहूंगी कि स्कूल्स में मैंडेटरी कर दिया जाए हर एक 6 महीने बाद एक अर्थक्वेक ड्रिल, या फिर जैसे अभी अंशुल सर ने बताया कि फायर एक्सटिंग्विशर्स हमारे स्कूल में भी थे पर किसी को चलाने नहीं आते थे, तो फिर उनके लगे होने का क्या फायदा जब डिजास्टर के टाइम पे उसकी कोई हेल्प ही नहीं हो पाएगी. तो मैं सच में चाहती हूँ कि हर 6 महीने बाद अर्थक्वेक की ड्रिल तो एटलीस्ट होनी चाहिए. मैं सच बोलती हूँ, मतलब हम लोग ऐसे एरिया में रहते हैं जो अर्थक्वेक प्रोन है, पर मैंने भी पहली ड्रिल जो है वो फील्ड में आने के बाद कहीं ट्रेनिंग करते हुए की है. तो ऐसा नहीं होना चाहिए. तो आई रियली मतलब बिलीव कि स्पेसिफिक और टेक्निकल ट्रेनिंग जो है वो मैंडेटरी होनी चाहिए और वो करिकुलम में इंट्रोड्यूस होनी चाहिए. डिजास्टर मैनेजमेंट एक सब्जेक्ट बन जाएगा तो ये ड्रिल्स उसका पार्ट हो जाएंगे और फिर ये चीजें मैंडेटरी हो जाएंगी क्योंकि इसी के मार्क्स होंगे, तो मार्क्स के लिए तो चलेगा जी. ठीक है, राइट. So this brings us to the conclusion of our interaction with the young participants. Now may I please invite all the panelists to address the policy level or operational level issues that these youngsters have spoken about. And before that, should we go for questions before that or after that? Raka sir, I think we should go ahead with the questions in the chat box, and after that Professor Santosh is still now with us, so it's yes, always better that as a holistic understanding the entire disaster management mechanism of the country at the last, he can take up all these issues if sir is having time. That will be the right. Best. Yes sir, yes. So I'm moving on to the question. Sir, he was telling something. Yeah, so I agree with your suggestion. Since sir is there, so he should be able to address the question raised. After a long time, sir has completely listened to all the youths, their present situation, the problems, the future orientation, and everything. So since he is there, so he will be the best person to conclude everything, no doubt about it. So first go ahead with the questions in the chat box, and after that we'll request Professor Santosh to sum up. Right sir. So a question hai from Navdeep Singh to all the panelists. Delhi ke hindi mein bola hai unhone, Delhi ke andar jo aapda mitra training hai unhe school ke andar training dene ke liye kyun nahi laya jata जिला आपदा प्रबंधन के द्वारा. सो दिस इज सॉर्ट ऑफ अ पॉलिसी लेवल क्वेश्चन. राका सर, मिंटू सर, सो दिस इज नॉट लाइक कि लाया नहीं जाता है. स्कूल का अपना एक सिस्टम होता है एंड स्कूल्स में रीच आउट टू द डीडीएमए. डीडीएमए आल्सो आपदा मित्रास को अपने साथ बुला करके स्कूल में उनकी ट्रेनिंग करा सकता है, स्कूल के बच्चों की करा सकता है. एंड देयर आर ऑलवेज चैनल्स जहां पे अप्रोच कर सकते हैं. स्कूल एडमिनिस्ट्रेशन जिस लेवल पे जहां अप्रोच करना चाहे, वेदर इट्स डीडीएमए और द एसडीएमए और द प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशंस लाइक वर्किंग इन द फील्ड ऑफ डिजास्टर मैनेजमेंट लाइक सेव द चिल्ड्रेन. सो राजस्थान में हम लोग तो जहाँ जहाँ ट्रेनिंग करने जाते हैं, कई बार स्कूल वाले हमें बताते हैं कि हमें ये चाहिए, तो जो वहाँ लोकली अवेलेबल रिसोर्स होता है हम उनके साथ उनको कनेक्ट करा देते हैं. सो इट्स नॉट दैट इट्स बैंड, दे कैन डू दैट एंड इट्स वेरी ईजी. एक्चुअली स्कूल एडमिनिस्ट्रेशन को अवेयरनेस की बहुत ज्यादा कमी होती है, कहाँ से उनको करना है, कैसे करना है, दैट वी हैव टू समहाउ हेल्प देम आउट. उनको बताना पड़ता है क्या होगा, कैसे होगा. राइट सर, थैंक यू. एक क्वेश्चन ये है, यस, सो देयर इज अ क्वेश्चन रिगार्डिंग इंक्लूजन ऑफ डिजास्टर मैनेजमेंट इन करिकुलम, कि वो कब होगा Professor Santosh will be concluding, he will pick up this issue.
अलोंग विद सिर्फ करिकुलम का ही इशू नहीं, यहाँ पे एक बहुत बड़ा सवाल एक बहुत किसी बच्चे ने पूछा यहाँ पे कि अगर धर्मशाला में रहते हुए हम डिजास्टर मैनेजमेंट का कोर्स करना चाहते हैं तो कोई ऑनलाइन अपॉर्चुनिटी एज ऑन डेट ऐसी अवेलेबल नहीं है एज ऑन डेट, सो वी हैव टू सी दैट। और करिकुलम के बारे में जहाँ तक मामला है, देखिए डिजास्टर मैनेजमेंट बीइंग ए स्टेट सब्जेक्ट है और जिन जिन स्टेट्स ने डिजास्टर को फेस किया है एक्चुअली वो अपने कैरिकुलम में इसको शुरू से लेकर के आए हैं। कई राज्यों में तो मुझे लगता है चौथी क्लास से डिजास्टर मैनेजमेंट स्टार्ट है, छठी क्लास से तो है ही है, और अभी रिसेंटली उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ने फर्स्ट क्लास से डिजास्टर मैनेजमेंट को अपने कैरिकुलम में ला के रखा हुआ है और स्टार्ट किया है। तो ये एक प्रोसेस है और जैसे जैसे राज्यों को लगता है कि हाँ हमें अब अपने स्कूल के अंदर में इन चीज़ों को लेके आना बहुत जरूरी है एंड दे आर प्रोएक्टिव इनटू दैट। एक सवाल जो है जो बहुत इंपॉर्टेंट मुझे लगता है यहाँ पे प्रोफेसर संतोष कैन हाईलाइट दैट कि क्या यूनिवर्सिटी नेटवर्क में एनआईडीएम कुछ ऐसा प्रोग्राम कर सकता है किसी यूनिवर्सिटी के साथ और संभव कि डिस्टेंट मोड में मास्टर्स हो या रिसर्च हो या समथिंग लाइक दैट द स्टूडेंट्स और द एगर प्रैक्टिशनर्स कैन डू दैट। राइट सर, सो व्हेन वी हैव प्रोफेसर संतोष विद अस सो वी कैन हैव दिस discussions with him. Ek question hai, this is by Shaheen sir only and this is to the youth with us. Sir is asking that what are your suggestions ki aap hum aur youth ko kaise involve kar sakte hain aur youth ko kaise engage kar sakte hain apne programs mein ground level pe. To pehle hum sir kya apne speakers se sun le फटाफट आप बताइए क्रिस्पली, जैसे अभी राका सर ने बहुत फटाफट से क्रिस्पली बताया ना, तो आप बताइए कि हम और लोगों को आपके जो साथ के लोग हैं जो अभी इंटरेस्टेड नहीं हैं तो कैसे हम उनको एंगेज कर सकते हैं कि वो पॉजिटिवली एंगेज हो हमारे साथ। तरुष आप बताइए क्या वो फैक्टर्स हैं। मैम मुझे ऐसा लगता है कि हम लोगों को जो भी और यूथ है जो अभी इस फील्ड के बारे में जानते नहीं है उन्हें कुछ कुछ ऐसी चीजें उनके साथ की जाएं, मतलब कुछ उनको वीडियोस दिखाई जाएं जो अभी तक हम लोग जो काम कर रहे हैं, फॉर एग्जांपल जो जो अभी यूथ इन्वॉल्व है डिजास्टर रिस्क रिडक्शन में, वो यूथ जो काम कर रहे हैं अपनी कम्युनिटी में या हम लोग चंडीगढ़ या पंजाब जाकर या कहीं जाकर जो भी ट्रेनिंग्स अटेंड की कर रहे हैं इन सब के बारे में उनको बताया जाए। हम लोग ही इस चीज़ को स्प्रेड करें और ज़्यादा से ज़्यादा यूथ को ये सब चीज़ें बताएं कि क्यों ये चीज़ें हमारे लिए सीखना ज़रूरी हैं और रिलेट किया जाए यूथ को इन सब चीज़ों से। ठीक है, एंड अंजुम आप बताएंगे क्विकली कि व्हाट इज क्या किया जा सकता है, आपके फ्रेंड्स जो इंटरेस्टेड नहीं है वो कैसे इंटरेस्टेड होंगे अदर देन व्हाट तरुष हैज सेड। मैम वैसे मेन चीज अवेयरनेस ही है कि जब उन्हें पता होगा कि ऐसी एक फील्ड है जिसपे काम किया जा सकता है तो वो मतलब पहले तो पता होना चाहिए ना, तभी तो बंदा उसमें काम करेगा। तो मेन चीज मेरे अकॉर्डिंग अवेयरनेस है क्योंकि मैं भी एक टाइम तक अवेयर नहीं थी, मुझे भी नहीं पता था कि डिजास्टर मैनेजमेंट एक फील्ड है जिसमें काम करने की जरूरत है। तो जब वो अवेयर होंगे और उन लोगों को पता लगेगा कि इस तरीके की ट्रेनिंग्स हेल्प करती हैं तो वो ऑब्वियसली काम करना चाहेंगे। राइट, एंड अंशुल इस इन दोनों फैक्टर्स के अलावा कोई आपके पास सजेशन है यूथ को और कैसे जोड़ा जाए। मैम जैसे मैम उनको इसे 3 दिन का एक प्रोग्राम बना सकते हैं एडवेंचर कैंप जैसे, उसमें एडवेंचर कैंप साथ में हम अपनी एक्टिविटीज करें, साथ में एक्स्ट्रा हम डिजास्टर के बारे में पढ़ रहे हैं उसमें हम डिजास्टर की चीजें सीख रहे हैं, मेडिकल के बारे में सीख रहे हैं या कोई भी ऐसे कैंप जैसे NIC नेशनल इंटीग्रेशन कैंप है उसमें हम स्पेशल 2 घंटे जो निकाल रहे हैं डिजास्टर मैनेजमेंट के लिए उसमें हम वो चीजें सीख रहे हैं बेसिक लाइफ सपोर्ट के बारे में और क्लाइमेट चेंज के बारे में, तो ये चीजें ऐड कर सकते हैं सर ताकि उनका इंटरेस्ट इसमें बनता जाए धीरे धीरे। ठीक है, एंड थैंक यू सो मच, आप तीनों ने बहुत अच्छे से आंसर किया है एंड आप चैट बॉक्स पढ़िए आपको काफी मोटिवेशन फील होगा, बहुत से पार्टिसिपेंट्स ने आपको काफी अप्रिशिएट किया है एंड ऑल ऑफ देम हैव ओनली एनकरेजिंग एंड अप्रिशिएटिव वर्ड्स फॉर यू एंड बहुत ही आपने अच्छे तरीके से पार्टिसिपेट किया है एंड सब लोगों को आपने बांध दिया। यू शुड डेफिनेटली रीड द चैट बॉक्स एंड यस सो थैंक यू सो मच एंड नाउ so we are done with almost all the questions so yes so go ahead with the conclusion. Conclusion.
So may I please invite Professor Santosh Kumar to the platform so that we can have that final discussion on the level of policy making for the youth engagement. So do we have Santosh sir here? Or? Yes, Santosh sir is here, sir. Can you hear us? Along with Santosh sir, may I please also invite all the panelists to join in this discussion. Santosh sir will join this meeting soon. Okay. ठीक है जैसे ही आएंगे एक बार बता देना तब तक हम लोग डिस्कशन अपना चालू ठीक है सर ठीक है सो साहिन सर गो अहेड विद दैट सबसे पहले तो रियली आई वुड लाइक टू कांग्रेचुलेट ऑल द थ्री चैंपियंस यू आर रियली चैंपियन एंड मैंने सुन रखा था यू चैंपियन दिस द फर्स्ट टाइम आई रियली यू नो interacted with youth champion and I'm so you know happy मुझे बहुत ही अच्छा लगा कि हम आपकी बात सुने और इतने यंग एज में इतना अच्छा समझ रखते हैं आप है ना और सो और ये जो कि नहीं जैसे संतोष सर ही बोल रहे थे कि सारे बदलाव जो कि नहीं युवा से ही होती है उन्होंने एग्जाम्पल दिया था जो गौतम बुद्धा का एग्जाम्पल दिया स्वामी विवेकानंद हिमसेल्फ वॉज वेरी यंग When he started, Bhagat Singh का इन्होंने example दिया है ना आप रामप्रसाद बिस्मिल कोई भी आप देख लीजिए revolution कोई भी समाज में चेंज लाता है तो वो युवा ही ले आते हैं क्योंकि यूथ कैन टेक द चैलेंज टू चेंज द ट्रेडिशनल यू नो पैटर्न और हमें लगता है कि ये बहुत ही अच्छा संकेत है ये यूथ की आवाज जो मैंने सुनी है धर्मशाला के जो यूथ हैं ये अच्छा संकेत है बदलाव का सोच में बदलाव का और आज आप लोग एक हैं कल हमें लगता है कि ये पूरा धर्मशाला और हिमाचल के यूथ आप लोगों के साथ जुड़ेंगे क्लाइमेट चेंज की ना बात करेंगे बल्कि कैसे जो है क्लाइमेट चेंज को पॉजिटिव चेंज लाया जाए लोगों की सोच में कैसे हम जो बदलाव आ रहे हैं जो फोर लेन की बात कर रहे थे जो टनल की बात कर रहे हैं कैसे इसको हम रोका जा सके समाज इसको जो है बदलाव लगे ये बदलाव जो है मुझे लगता है इज अ गुड बिगिनिंग एंड आई विश यू ऑल द थ्री चैंपियंस ऑल द बेस्ट द फ्यूचर एंड हम लोग आपके साथ हैं डू लेट अस नो इफ एनी काइंड ऑफ सपोर्ट वी कैन प्रोवाइड यू ऑल थैंक यू Thank you so much, sir. And over to Raka sir. Raka sir, because हमने बातें start कर दी, वो करने में ना तो शाहीन sir का proper introduction हो पाया ना तो No need of introduction. We all are youths today, so no need of introduction here. It will just waste our time. ये तो पता होना चाहिए ना कि आप कौन सी organization के साथ हैं. Dr. Shaheen Ansari is an education and emergency specialist with CRY, Child Rights and You. जो कि एक एनजीओ है डॉक्टर कुमार राका इज द सीनियर प्रोग्राम ऑफिसर विद सीसीडीआरआर सेंटर ऑफ एनआईडी सो ओवर टू यू राका सर थैंक यू वेरी मच डॉल्फीस एक्चुअली दिस इज द फर्स्ट टाइम आफ्टर अ लॉन्ग पीरियड वी आर हैविंग अ लॉट ऑफ वेबिनार्स एवरी मंथ हर महीने दो तीन तो करते ही करते हैं जो रियल एक्सपीरियंस और कनेक्ट इन युवाओं का आपदा प्रबंधन के साथ और क्लाइमेट चेंज के साथ आज सुनने को और देखने को मिला थ्रू आउट द वेबिनार एवरीवन वाज जस्ट अप्रिसिएटिंग देयर कनेक्ट विद द इशू फर्स्ट थिंग सो फर्स्ट ऑफ ऑल हैट्स ऑफ टू ऑल ऑफ यू तरुस अंशुल एंड अंजुम आप लोगों से बहुत पुराना जुड़ाव रहा है हमारा अब तो लगता है 3 साल होने को है और इस 3 साल में जब पहली ट्रेनिंग में आप लोग मिले थे तो एज ए सीसीडीआरआर रिप्रेजेंटेटिव वी आइडेंटिफाइड यू कि आप में एक जज्बा है कुछ करने का और अलोंग विद दैट वी कीप गाइडिंग यू हेयर एंड देयर और आज ये देख करके बहुत अच्छा लग रहा है कि अपने अपने लेवल पे जो मनोबल आपके अंदर है जो एक प्रयासरत हैं आप लोग और जो एक फ्यूचरिस्टिक आने वाले समय के लिए सोच रखते हैं वो काबिले तारीफ ही नहीं है
I hats off to you, all of you. Second thing is that, देखो जहां युवाओं की बात तो संतोष सर ने की, शाहीन सर ने की, मिंटू दा ने की, और नो डाउट अबाउट इट कि युवा ही है जो कल की शक्ति है हमारी। डेटा वेटा पे मैं नहीं जाऊंगा कि इंडिया इज द वन ऑफ द यूथफुल नेशन एंड ये वो, कल के बच्चे आज के युवा हैं और आज के युवा जो हैं कल के हमारे रिस्पॉन्सिबल सिटीजन्स हैं, और कल और आज जो रिस्पॉन्सिबल सिटीजन्स हैं कल वही हमारे सीनियर सिटीजन्स हो जाते हैं। संतोष सर अभी यही बात कह रहे थे। और एक ये सेफ्टी एंड सिक्योरिटी, चाहे वो डिजास्टर मैनेजमेंट को लेकर के हो या चाहे अपनी डेली रूटीन लाइफ की हो, ये सेंस जब तक बहुत शुरू से इंस्टिल नहीं होगा, जब बच्चा बच्चा रहता तब तक ये अचानक से वो, आज हम लोग डिस्कस कर रहे हैं ना कि ये अवेयर नहीं है, वो अवेयर नहीं है, उस तक कैसे पहुंचना है, उस तक कैसे पहुंचना है। और अगर ये बहुत यंग एज से स्टार्ट किया जाए तो लाइफ साइकिल के साथ जो अप्रोच चलते रहती है, आपकी समझदारी भी बढ़ती है और आप चीज़ों को लेकर के आगे भी चलते हैं, और वो सेंस जो है आप में बचपन में आ चुका है वो आपके साथ साथ बहुत लंबे समय तक जाता है। दूसरा एक इम्पॉर्टेंट बात है कि आज के जितने भी युवा जो हैं डिजास्टर मैनेजमेंट से जुड़ने के बाद एक कैरियर देखना देखने की कोशिश करते हैं डिजास्टर मैनेजमेंट के अंदर में, एक्चुअली डिजास्टर मैनेजमेंट में सबका कैरियर है, चाहे आप एजुकेशनिस्ट हैं, चाहे आप डॉक्टर हैं, चाहे आप ज्योग्राफर हैं, चाहे आप फायरमैन हैं, चाहे आप NDRF हैं, चाहे आप SDRF हैं, आपके बिना ये डिजास्टर मैनेजमेंट तो पूरा ही पूरा, जितनी तरह की पढ़ाइयाँ हैं सबका कॉम्बिनेशन है, इवन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हो या AI हो, राइट। डिजास्टर मैनेजमेंट एज कोर, भले आपको अपॉर्चुनिटीज की कमी दिखती हो लेकिन जहां आप अपने फील्ड में एक्सेल करते हैं और उसके साथ डिजास्टर मैनेजमेंट को कनेक्ट करते हैं तो आप एक्चुअली डिजास्टर मैनेजमेंट को बहुत कुछ देने के लायक हो पाएंगे। तीसरी बात, NIDM CCDRR, CCDRR का पर्पस ही यही है, ये प्रोफेसर संतोष कुमार के मार्ग निर्देशन में जापान नेपाल भूकंप के बाद एक्चुअली जब ग्राउंड पे सर लोग काम कर रहे थे और वहां उन्होंने देखा कि फैमिली, जैसे अब हमारे युवाओं ने भी अपने को कनेक्ट किया कि घर गिर गया था तो बच्चे कैसे रो रहे थे या पेरेंट्स कैसे रो रहे थे, वो स्थिति जो आपदा के बाद होती है वो बड़ी विचलित करने वाली होती है, उसमें एक तो फैमिली के ऊपर प्रभाव होता ही होता है, साथ में साथ सेपरेशन जो हो जाता है बच्चों का, चाहे वो COVID-19 हो, चाहे केरला फ्लड्स हो, चाहे उसके पहले सुनामी हो, जो बच्चे सेपरेटेड हो जाते हैं उनकी भी लाइफ क्या होगी कैसे होगी, ये बड़ा एक मुश्किल वाला सवाल बन जाता है। इन्हीं चीजों को ध्यान में रख करके CCDRR सेंटर का एस्टेब्लिशमेंट ही हुआ है कि वो सारे स्टेक होल्डर्स जो कि बच्चों के साथ काम करते हैं उनके अंदर एक शुरू से ये समझ डाली जाए कि आपदा प्रबंधन बच्चों को डायरेक्टली कैसे हिट कर रहा है, कैसे प्रभाव डाल रहा है, और वही बच्चा कल को यूथ होने वाला। इस जर्नी में चलते चलते हमने देखा कि ठीक है बच्चों के ऊपर तो हम केंद्रित हैं ही हैं, बच्चों के बारे में हम बात कर रहे हैं, लेकिन एक आवाज आनी शुरू हुई कि व्हाई नॉट वी हैव टू गो अहेड विद द यूथ्स एज वेल। तो उसके लिए फिर हमने एक स्पेशल ट्रेनिंग लेकर के हम पिछले 3-4 साल से वो भी हमारा चल रहा है, इंगेजिंग यूथ एंड एडोलेसेंट्स इन डिजास्टर एंड इमरजेंसी मैनेजमेंट एंड क्लाइमेट चेंज एडेप्टेशन। वहां पे हमारा पर्पस क्या होता है, देखिए हर ऑर्गेनाइजेशन का अपना एक लिमिटेशन होता है, NIDM की इतनी रीच नहीं है कि भारत के हर एक युवा के पास जाकर के उसको ट्रेन कर पाए। सो आइडिया बिहाइंड दैट इज कि हमने फोकस करना है जो इन युवाओं को ट्रेन करते हैं, लाइक आप NCC के और NSS की बात अभी कर रहे थे, तो अगर जो ट्रेनर आपको ट्रेन कर रहा है आपके युवा अवस्था में उसके अंदर हम अगर डिजास्टर मैनेजमेंट और क्लाइमेट चेंज के मुद्दे क्या हैं, इसको सस्टेनेबल डेवलपमेंट के साथ कैसे जोड़ा जा सकता है और उस पर कैसे एक मतलब सस्टेनेबल फ्यूचर की तरफ एक आगे बढ़ा जा सकता है, अगर ये ट्रेनर्स ये समझें और वो जो युवाओं के साथ जुड़े हैं जिनके साथ दिन रात वो काम कर रहे हैं, देन द थिंग्स विल बी मच मच मोर इजियर। दूसरी चीज, एक बार जो युवा ट्रेन होता है
सपोज दैट एक ट्रेनर आपने आप आए आपने हमसे ट्रेनिंग ली और आप अपने एरिया में जा करके इतने सारे युवाओं के साथ जोड़ते हैं देखते हैं, पहले से भी आप काम कर रहे होंगे और उसके बाद आपको और भी कई सारी नई चीजें जानने को मिली होंगी, समझने को मिली होंगी, उसके बाद आप और लोगों को अवेयर कर रहे हैं। तो दिस इज द वे एक्चुअली व्हाट इज नीडेड एट द सोसाइटी। एपिक्स लेवल से जो चल रहा है वो तो चल ही रहा है, बट ग्राउंड लेवल से भी इनिशिएटिव होना चाहिए। अदरवाइज जब दोनों ये कनेक्ट नहीं होगा फिर बड़ा मुश्किल हो जाता है कि इतने बड़े पॉपुलेशन में इतने सारे युवाओं तक कैसे पहुंचा है। सो बोथ दिस अप्रोच इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, टॉप डाउन एंड बॉटम्स अप। इसका कॉम्बिनेशन होने के बाद ही हमें लगता है कि हम एक सस्टेनेबल इंडिया की बात कर पाएंगे, जहां पे खास करके क्लाइमेट चेंज को और डिजास्टर मैनेजमेंट को ध्यान में रखते हुए हमारा जो आज का युवा है कल को बहुत ज्यादा सशक्त फील करेगा। ये एंजाइटी जो है आज आपदा को लेकर के या क्लाइमेट चेंजिंग कंडीशंस को लेकर के, जिस तरह से आप लोग समझ रहे हैं, मुझे एक वाकया याद आ गया। मैं अभी शाहीन भाई भी थे वहां पे, शिमला की ही बात है आई थिंक, शिमला लास्ट ट्रेनिंग जब हम लोग कर रहे थे मसोबरा में, तो ड्राइवर से हमने पूछा कि इतना सारा क्लाइमेट चेंज चल रहा है अभी, हाँ क्या होगा इसका, इसका आने वाले फ्यूचर में इसका क्या हो सकता है, आपको कुछ लगता है कि ये कुछ आपके एरिया को या आपके लाइफ स्टाइल को अफेक्ट कर रहा है? तो उस ड्राइवर ने जवाब दिया, सर मैं इतना पढ़ा लिखा तो नहीं हूं, बट कुछ हो तो रहा है जरूर, कुछ प्रॉब्लम्स तो जरूर है। तो शाहीन भाई ने बोला कि क्या आप किस तरह का प्रॉब्लम है, रोजगार के ऊपर कोई असर पड़ रहा है या कुछ इस तरह का हो रहा है? उसने बोला कि नहीं सर, रोजगार तो बढ़ गया है, जब सड़कें बनाई जा रही हैं और बिजनेस बढ़ रहा है तो रोजगार तो बढ़ रहा है, तो फिर क्यों आप परेशान हैं? तो बात वही है कि जो बारिश पहले होती थी वो आज नहीं हो रही, इतना तो उसको भी समझ, जो स्नो पहले पड़ता था वो उतना आज नहीं पड़ता, इस बात की समझ उसको तो है ही। सो ये कनेक्शन जो मासेज में है, इस कनेक्शन को और उभारने का सिर्फ और सिर्फ एक तरीका युवा ही है, जो कि ग्राउंड लेवल पे है, कम्युनिटी के साथ है, और जब ये युवा समझते हैं तो कम्युनिटी को समझ आनी ही आनी है। एक बहुत बड़ा और सवाल था, पेरेंट्स नहीं मानते, कहीं कहीं बीच में आया था कि पेरेंट्स को कन्विंस करना बहुत मुश्किल होता है। एक्चुअली कई बार पेरेंट्स का अपना एक डर होता है, जिसकी वजह से उनको लगता है कि पता नहीं ये ठीक है या नहीं है, टाइम बर्बाद हो रहा है, कैरियर को छोड़कर के बच्चा मेरा कुछ और करने में लगा, वो उनका पेरेंटल कंसर्न है, लव है, अफेक्शन है। लेकिन आप वही देखिए, वो लव अफेक्शन, बच्चा खाना क्या खाएगा इसमें दिखता है आपको। घर में खाना बनाने के पहले वही पेरेंट बच्चे से पूछते हैं कि आप खाओगे क्या, चाहे लंच में या डिनर में। छुट्टियां मनाने के पहले पूछते हैं कि कहाँ घूमने चलना है, पहाड़ पे चलना है कि समुद्र के किनारे चलना है, वो भी बच्चे से पूछ के तय करते हैं, वो पेरेंटल कंसर्न। सो इस पेरेंट को भी आप युवाओं को ही समझाना है कि आई कैन सी फ्यूचर, हम फ्यूचर प्रेडिक्ट कर रहे हैं और हमें आने वाले टाइम में लंबे समय तक इस धरती के ऊपर रहना है, दैट इज वाई वी आर फीलिंग एंग्जियस। और जब आप बात करेंगे, पॉइंट्स देंगे, तो निश्चित रूप से बच्चे की बात पेरेंट्स सुनते ही सुनते हैं। ऐसा कोई पेरेंट नहीं हो सकता, आप बात दूसरी बातें हैं, बट जब आप कन्विंस करेंगे और लॉजिक के साथ कन्विंस करेंगे तो पेरेंट्स मानेंगे आपकी बात। मुझे लगता है सर वो एक बार फिर से चेक कर लीजिए, इफ सर इज कमिंग देन इट्स ओके। Will you be able to check संतोष सर की availability? और वास्तव में मैं फिर से एक बार सबका धन्यवाद करता हूँ, from the Child Centered Disaster Risk Reduction Center, National Institute of Disaster Management, on behalf of our Executive Director श्री राजेंद्र रत्नू IAS and Professor संतोष कुमार, Project Director CCDRR. First of all, congratulations to all our three youth icons present here today. And also, I would convey my heartfelt thanks to Shaheen sir and entire CRY organization, Dolphy Raman, Mintu Devnath ji, and entire Bal Raksha Bharat Save the Children team. And I think ki aap logon ke margdarshan mein hamare yuva, teen to yahan present hai,
बट मिंटू दा बात कर रहे थे 300 से 300, 300 से 3000, 3000 से 3 लाख, लक्ष्य हमारा यही है कि हम सब तक पहुंचे और जितना अपने लेवल पे हमसे हो सकता है विदाउट एनी डेविएशन वी हैव टू डू दैट. देर आर माइल्स टू गो बिफोर वी स्लीप. थैंक यू वेरी मच. ओवर टू यू डॉल्फिन. सर संतोष सर अभी दूसरे प्रोग्राम में हैं तो ज्वाइन नहीं कर पाएंगे. कोई बात नहीं, हम लोग शाहीन भाई आप कुछ, शाहीन सर तो बोल चुके, मिंटू दा आप अगर कुछ बोलना चाहे तो. No, I think thank you very much for this you know, this great opportunity and great discussion. I think what we learned today is a fantastic learning. You know, this is the, you know, champion story and motivation which we will carry in our workspace and motivate more and more youth and children to do the same thing. And उनकी जो सजेशन आई हुई है, खास करके यूथ को कैसे एंगेज करें, उनकी प्रोग्रामेटिक कंपोनेंट, आई थिंक सहमत होंगे कि क्राई और बाल रक्षा भारत और एनआईडीएम की जैसी संस्था कैसे युवाओं को और इस काम में जोड़ सकते हैं. हम इस दिशा में एक बहुत बड़ी दिशा मिली है आज, और इस तरह की प्रोग्राम जो है हम आगे जरूर डिजाइन करेंगे. एंड थैंक यू वेरी मच फॉर बी यू नो इनवाइटिंग अस हियर. एंड बाल रक्षा भारत वी जॉइंटली विद एनआईडीएम Thank you very much, Mintu. Thanks a lot. Thank you, sir. And with this we conclude our session today. And chat box mein main pad rahi thi. I was reading that a few of the participants had an issue with Hindi. I apologize with that. Sometimes it happens that, you know, in order to be bilingual, kuch log kai baar us coverage se bahar chale jaate hain, but we've tried to cover you know, as much in English as in Hindi. So we apologize for that. And this video will also be available on YouTube. And YouTube, you know, has automated subtitles with that. So you can also access this video with subtitles on YouTube. So thank you for that. And again, words of appreciation for all the three youth champions. When we were discussing, I was a little apprehensive ki first time aap log itne young ho, first time aap national platform pe aoge, will you be able to handle or not, but you guys have, you know, impressed all of us very much. And I must appreciate the youngest of all, Anjum, you have really impressed all of us. Aapki itni achhi samajh hai itni choti umar mein, and Anshul ki aur Tarush ki itni zyada dedication aap sabki. Thank you so much. And this program has been such a success. Itne achhe points aapne bataye jo hum literature mein achhe research papers mein youth ke bare mein padhte hain. You guys have, you know, given us similar points with, you know, apni regional, apke jo local areas ki jo issues hain. Thank you so much. And thank you to all the attendees and the panelists. Thank you so much. Raka sir, can we end the program? सर आप म्यूट हैं. जस्ट कन्वेइंग थैंक्स टू एवरीवन. थैंक्स, वी कैन क्लोज नाउ. या ठीक है. और आप तीनों को तो कुछ कहना है तो आप यू कैन टेक वन मिनट एंड यू कैन जस्ट से इफ यू वांट टू से समथिंग, बिकॉज़ आई जस्ट रियलाइज कंक्लूडिंग ऑन द बिहाफ ऑफ एनएडीएम. जिदू अभी हमारे यूथ चैंपियन है, सभी को धन्यवाद करता हूँ जिन्होंने प्रकृति से अपने नेचर से जुड़े, उनका जुड़ाव जो दिखा वो मेरे को बहुत अच्छा लगा. किस तरह से बचपन से अपने नेचर से जुड़े रहे और उसको किस तरह से उन्होंने अपने ऊपर होने वाले इफेक्ट को अच्छे तरह से दर्शाया इस पूरे वेबिनार में. तो मैं एक बार ऑल यूथ चैंपियन जो यूथ ब्रिगेड है उसको फिर से दिल से धन्यवाद देता हूँ कि अपने एरिया के लिए काम करते रहे, कम्युनिटी के लिए काम करते रहे. थैंक यू. वी एंजॉयड टुडेस वेबिनार अ लॉट, नो डाउट. एंड लाइक मिंटू सर हैज सेड, शाहीन सर, राका सर एंड संतोष सर, यू नो, उन्होंने बिगिनिंग में कह दिया था, इफ देयर इज वी आर देयर टू सपोर्ट यू, सीसीडीआरआर, एनआईडीएम, बाल रक्षा भारत एंड क्राई, वी आर देयर टू सपोर्ट यू एंड होपफुली वी कैन डू वंडरफुल थिंग्स टुगेदर. थैंक यू सो मच. Thank you. Thank you.